Dear learners, welcome to today's session. Today it is a 7th class of ESO 16. I must thankful to Dr. Jaina. Out of his busy schedule in this corona, he's interested to accept our invitation to take online counseling classes. No doubt, he's an excellent teacher. He's presented the facts, concept very thoroughly and very nicely. Hello. So this is a very critical juncture. So because of this pandemic, all are really panic. This corona is spreading like such a way. Really all are afraid. What will happen next month? In future, everybody is worried. When this corona will end, we have no answer for that. But still, we just pray to God, all learners and every citizens of India should stay happy and stay safe and stay healthy. No doubt there is, some chaos and problem is going on, because in every sector, like food, education, and in everywhere, our citizens are facing problems, but we should not politicize the whatever the situation is facing, what are the problems we are facing. Unitedly, if we'll face this problem, definitely problems comes and goes. No problems can stay for longer periods, but no doubt it's a bit longer time. It's continuing. It's almost 4 months past, and all are, you don't know what will happen. Tomorrow also, and everybody in the dark. But we believe in the God. It's a religious country, so I do hope no problem will stay for much period. So definitely we'll overcome that problems. So with these words, I thanks to this online platform, this technology. It helped us to, learn something. The teaching learning process is continuing because of this. Otherwise, it's very tough to, interact with our learners. With these words, I once again welcome to our, counselor, Dr. Jaina, and I hand over the session to Dr. Jaina. Thank you, sir. Thank you for a lot of pain that you have been taking since long for organizing these online classes. And the students are recently benefited by these that are remaining at distant places, particularly in this pandemic situation. So thank you again, sir. So welcome to learners to the last but one class, today's class. And today we'll discuss about the book 7, block 7. So today's topic is ecology and resources. So ecology and resources. So how ecology and resources are related? So ecology, ordinarily we mean that is the science relating to environment or study of environment. Whereas resources is something relating to earning wealth or economic resources. So how ecology, how balance will we maintain? How balance will we maintain with we will earn our livelihood and at the same time we maintain our environment? So in this social problem in India, so these are the crux of the problem. How am achieving our economic target or earning resources and at the same time balancing our ecology? So that is the call of the day. That is the call of the day. So that's why in previous books or in previous classes, we have already discussed about the continuous use and depletion of natural and environmental resources like land, water, forest. We've discussed how land is being affected are commonly found in economic production. Any economic earnings or economic production, normally, যেকোনসি অর্থনৈতিক উৎপাদন রে আমি সাধারণত এই যে আমার রিসোর্সেস গুড়াকু আমি ইউজ করছে পার্টিকুলারলি দ্য ল্যান্ড ওয়াটার ফরেস্ট দিজ আর দ্য রিসোর্সেস টু হুইচ উই ইউজ ফর আওয়ার ইকোনমিক প্রোডাকশনস ইকোনমিক উই নো দ্যার আর ফোর ফ্যাক্টরস অফ প্রোডাকশন ইন ইকোনমিক্স দ্যাট ইজ ল্যান্ড লেবার ক্যাপিটাল অ্যান্ড অর্গানাইজেশন land, labor, capital, and organization. These are the four factors that we have
used for economic production. अर्थनैतिक उत्पादन पाई हमें चारिटा फैक्टर को व्यवहार करू लैंड लेबर कैपिटल और नेशन. सो लैंड इज द मोस्ट वाइटल रिसोर्सेस दैट इज कॉमनली फाउंड बट नो अकाउंट ऑफ नेचुरल रिसोर्सेस आर अवेलेबल अवेलेबल टू प्रिपेयरिंग फॉर नो अकाउंट ऑफ नेचुरल रिसोर्सेस विल बी यूटिलाइज्ड अनलेस वी यूज इट एंड वंस वी यूज द नेचुरल रिसोर्सेस that will create some pollution. It creates some pollution. So that's why that pollution affect. So United Nations have initiated a process of preparing resources accounts in terms of living organism and their environment. And the accounting aram kuri ja pare ame kemti how to maintain a balance between these two. So in India also the plans and programs are afoot to prepare an annual national resources. To annual national resources budget so that resources of land, water and forest can be utilized in accordance with the long-term needs of the nation. Amara avashyakata bhitire kemiti amara gude natural resources ra gude account kariya pai so natural resources rahila land au jo natural resources sab rahila forest egula kara gude गवर्नमेंट गोटे चेस्ट करेंगे नेशनल रिसोर्सेस बजेट युवा हूँ नेचुरल रिसोर्सेस तार गोटे बजेट कर तार गोटे अकाउंट रखार निड अनुसार आमर निड अनुसार लंग टर्म निड आम जे खाली एवं सब यूज करदे भविष्य में किसी रखानी दैट विल बी डेंजरस फॉर ह्यूमन सोसाइटी एज वेल दैट विल बी वेरी डेंजरस फॉर द फ्यूचर सिविलाइजेशन सो दैट्स व्हाई दैट इज the direction of the United Nations that India is also planning or the plans and programs are afoot to prepare an annual national resources budget so that these resources of land, water, forest can be used, can be utilized in accordance with the long-term needs of our nation. So that is very vital at the present juncture. So that's why a balance is necessary to maintain between ecology and resources. So particularly, and we know that problems related to land degradation due to water and wind erosion land ta degrade karuchi and anek samay dekhuchu land depletion kata tumi sunithibo bhumi pat land depletion so land erosion these are terms you must have been acquainted egra ko ebam salinity of the land budhi pauchi ba jamira lobanaktata badi jauchi barambara use karare use of chemical fertilizer rasayanika sarara byabahar madhyamare एगुड़ा सब कमी जा मानने फर्टिलिटी कमी जाए सालिनिटी आल्कानिटी सब बढ़ी जाए तेणु से लैक अफ इंटीग्रेटेड पॉलिसी अफ लैंड वाटर यूज इज नेसेसरी तेणु लैंड रमती यूज करूज करपलीसन अफ फरेस्ट के कंट्रोल करवा युवा सब कंट्रोल नकले सब गोटे इंटीग्रेटेड पॉलिसी करी ताको यूज न कले आमर इकोनॉमिक डेवलपमेंट ऑफ इंडिया सोशल इकोनॉमिक डेवलपमेंट ऑफ इंडिया विल बी जियोपोलिटिक्स तेनु कीपिंग दिस इन व्यू हमें बेसिकली आमर वर्तमान पॉपुलेशन एक्सप्लोजन होची दैट पॉपुलेशन एक्सप्लोड लाइक एनीथिंग इंडिया इज नाउ एक्सीडिंग 135 क्रोर्स पॉपुलेशन अधिक आलेनी एंड दिस पॉपुलेशन एक्सप्लोजन पॉवर्टी अनएम्प्लॉयमेंट tend to over exploit resources ए सब जगु हमें resources को over exploit करछु जेंति हमें land रो मदर repetition use करछु हमें आगे land रो one time use करथु बा गोटे फसल अमल करथु वर्तमान गोटे year रे हमें दुई तीन टा चार टा पर्यंत फसल अमल करिया तई चेष्टा करछु land ऊपर मदर pressure पड़ जाय pressure on land fertility so तादर मदर chemical fertilizer so as a result some lands became important also so these are the things are going on so in order to increase in developing country like India increase in density of population in cities and towns produces insanitary condition living high level of pollution atmosphere eta insanitary condition srishti kar di town me tum jani jo parpurna town gude au mane pasopo jogi nai adhikan samare air quality is very low इवन दिल्ली जो कैपिटल ऑफ इंडिया से एयर क्वालिटी 300 ऊपर रोचे जो 160-180 भितर रहा कथा से बर्तमान 300 एबव रोचे बर्तमान अवश्य पैंडेमिक जो
ইন্ডাস্ট্রি ইন্ডাস্ট্রি বন্ধ এবং ভেহিকল কম ইউজ করে এটা টিকে কমিছে এয়ার কোয়ালিটি বেটার হয়েছে কিন্তু পলিউশন নাও বিকেম এ প্রবলেম সো প্রবলেম অফ সয়েল ডিগ্রেডেশন ডিফরেস্টেশন ইনফ্লুয়েন্স দ্য ফিউচার প্যাটার্ন অফ ডেভেলপমেন্ট ডিফরেস্টেশন হব ডিগ্রেডেশন হব পলিউশন অ্যাটমসফিয়ার খারাপ হলে আমি কেতে ইন্ডাস্ট্রিয়াল অল্টিমেটলি উই হ্যাভ টু রিটার্ন টু এগ্রিকালচার ফর দিস ফর আওয়ার সাস্টেনেন্স আমি বেশি সময় যদি আমি এনভায়রনমেন্ট সহ বা ইকোলোজি সহ তাল দিয়ে আমার রিসোর্সেস কু বা ইকোনোমিক প্রডকশন ন করা তাহলে সময় আসব আমি আউ ইন্ডস্ট্রি গুলো সব বন্ধ হয়ে যাবে তেমন সেতবে আমি ডেভেলপমেন্টর গোটে সীমা আছে তেমন আমি সে পুঁ এগ্রিকালচার কু ব্যাক করা পড়ব কারণ এগ্রিকালচার হি আমাকে সস্টেন করব আমাকে ফুড দেব আউ ইন্ডস্ট্রি যা দৌছি সে আমাকে কমফর্ট দৌছি তেমন সেই আমাকে এবে ঠু প্ল্যানিং করা পড়ব সো ইকোলোজি অ্যান্ড রিসোর্সেস অফ দিস গ্লো টিচেস অস দ্যাট সো অ্যাক্সেস টু পার্টিকুলার রিসোর্সেস বাই পিপল is closely linked to the question of their control and management. Today, natural resources we have access, land, forest, water, we have access. But we have access to all we will use it in thoughtlessly. We use it. Rather, we have to plan for it, make a plan and a program for it. So any access to resources, any resources requires যে ক্লোজলি লিঙ্ক টু দ্য কোশ্চিন অফ দ্যার কন্ট্রোল অ্যান্ড ম্যানেজমেন্ট আমি তার কন্ট্রোল কেমি করা এবং তা কেমি সুপরিচালনা করা এসে সেটা জড়িত সো দিস ফার্স্ট ইন দিস ব্লকস এই ব্লকরে আমি উইল ডিসকস অবাউট দিস পার্টিকুলারলি ল্যান্ড ইটস অ্যাক্সেস কন্ট্রোল অ্যান্ড ম্যানেজমেন্ট ল্যান্ড আজ ওয়ান অফ দি মোস্ট ইম্পর্টেন্ট বেসিক রিসোর্সেস সব গুরুত্বপূর্ণ সম্পত্তি হচ্ছে আমার ভূমি ল্যান্ড ফরেস্ট এগুলা সব তেমন সেই সবুর আমি কেমিকা ইউটিলাইজ করা তার আক্সেস কেমি আমার ল্যান্ড রয়েছে আমার কন্ট্রোল কেমি করা ল্যান্ড মেকানিজম কু আপরে তার ম্যানেজমেন্ট কেমি করা সো দ্যাট ইট উইল মেন্টেন আওয়ার ইকোলোজি মেন্টেন অস অ্যান্ড সস্টেন আওয়ার ইকোনমি সো আজ এ রেজাল্ট দ্যাট উইল ব্যালেন্স বিটুইন ইকোলোজি অ্যান্ড ইকোনমিক রিসোর্সেস সো দ্যাটস ওয়াই দ্যাট ইজ এ কোহারেন্স দ্যাট গোটে কোহারেন্স রয়েছে তেমন আমি ফার্স্ট চ্যাপ্টর আমি এটা ডিসকস করবা ল্যান্ড কেমতি কোন আক্সেস ল্যান্ড কোন হোয়াট ডু ইউ মিন বাই ল্যান্ড ল্যান্ড কইলে আমি কোন বুঝু ল্যান্ড কইলে দ জিওগ্রাফিক্যাল এরিয়া ইন হুইচ প্রোডাকশন ইজ পসিবল কারণ আমি যাহা সব করিবা প্রোডাকশন অর ন্যাচুরাল অ্যাভেলেবিলিটি অফ ন্যাচুরাল রিসোর্সেস উইল বি ফিজিবল যেটি জমি হচ্ছে গোটে ভৌগোলিক অঞ্চল যেটি আমি কিছু উৎপাদন করে পারিবা সেটা গোটে জমি বলে কুছে হ্যাঁ সো ল্যান্ড উইদাউট ল্যান্ড নো প্রোডাকশন উইল বি পসিবল জমি বিনা কোন উৎপাদন কিছু হয়ে পারিব এগ্রিকালচার প্রোডাকশন পার্টিকুলারলি আমি ইভেন ইন্ডস্ট্রিয়াল প্রোডাকশন জমি না হব কি ইন্ডস্ট্রি বসিব কোটি সো ল্যান্ড ইজ রিকোয়ার্ড ফর এভ্রি পারপসেস এবং ল্যান্ড ইজ লিমিটেড আমি ল্যান্ড কু বড়াই পারিবা না কিংবা তাকে হ্রাস করে পারিবা না ইঞ্চে বি ল্যান্ড আমি বড়াই পারিবা না আমি লক্ষ লক্ষ টঙ্কা রোজগার করি কিন্তু ইঞ্জে ল্যান্ড বড়াই আমি ওনলি কেবল ল্যান্ডটাকে ইউজ করিপারিবা তেমন যদি ইউজ করিপারিবা আমি পপুলেশন যে রেটে বড়ছি ইন্ডিয়ার জিওগ্রাফিক্যাল সিচুয়েশন বহুত কম জিওগ্রাফিক্যাল এরিয়া কম কিন্তু সেই তুলনায় তার পপুলেশন ইজ এক্সিডিং র্যাম্পেন্টলি সো বর্তমান ইন্ডিয়ার জিওগ্রাফিক্যাল এরিয়া দৃষ্টিরু আমি দেখিলে ইট ইজ দ্য সেভেন্থ লার্জেস্ট সেভেন্থ সো ফার আজ দ্য জিওগ্রাফিক্যাল এরিয়া ইজ কনস্ট্রাক্ট ইন্ডিয়া সেভেন্থ পজিশন অছি বা সাত নম্বর পজিশন বা রয়ে রয়েছে ভৌগোলিক অঞ্চল এরিয়া দৃষ্টি তেমন সেই ভৌগোলিক সাত সেভেন্থ পজিশনে থাই গোটি সবুঠু পৃথিবীর সেকেন্ড মোস্ট পপুলাস কন্ট্রি হিসাবে ভারত গণিত তেমন এটি 135-140 কোটি লোক পুঁজি আহ পপুলেশন আগুন বড় সেই 40 কোটি লোক সেইথে বসবাস করবে এবং তাদের সেইথর প্রডকশন করে খাইবে এবং সেইটু আমি ইন্ডস্ট্রিয়াল বিকাশ যা সব করা পড়বে then we have to be calculative we have to plan we have to plan make plan and program for the development of this so land is a basic resources land is the basic resources land is significant factor in any society and significant factor for economic activity and significant factor for production pratyek samaj pai land hoji gurutwapurna then land hoji gote basic resources other resources build around land আমি যেত সব অদর রিসোর্সেস হচ্ছে আমি সেটা সব এইথু এই ল্যান্ড হয়ে পাব তো গোল্ড তুমি সোনা যে ইউজ করছ কৌছ সেটা ভ্যালুয়েবল প্রডক্ট সেটা কোথাও আসছে সেই ল্যান্ড কোল্ড আসছে
কোল আসছে সেই লাইনটা, সেটা কোল গোটে ব্ল্যাক ব্ল্যাক গোল্ড মিল কুয়া যায় কোল কু কয়লা কু, তেমন কয়লা বি আসছে সেই ল্যান্ড রু, এবং আমার গোল্ড আউ যেতে সব আসছে আপনার ডায়মন্ড, ডায়মন্ড মধ্যে সেই কোল আসছে সেই আসছে ডায়মন্ড, আউ যেতে ন্যাচুরাল বক্সাইট ম্যাঙ্গানিজ ফেরোক্রোম যাহা সো হোয়াট এভার রিসোর্সেস দ্যাট উই ইউজেস ফর ইন্ডাস্ট্রি দ্যাট ইজ অলসো উইদিন ল্যান্ড, আমার জমিরে হিঁ আছে, তেমন ল্যান্ড ইজ দ্য বেসিক রিসোর্সেস, সো ল্যান্ড it is significant for earning and it is people are tied to it imagination and livelihood ebong lokomanankara lokoman eha soita bandha ebong lokomanankara livelihood madhya land soita bandha whatever livelihood anyone is in be it agriculture be it industry any je kon se loko joudi kaam kare mori dukan bi koruchi se gote jami khande darkar tar dukan bose apai जने चाष करुच्छी तो जमीन हम प्रदान करुच्छे जन इंडस्ट्री कले भी सीटू काम कर लैंड दरकार तो लैंड इज द बेसिक रिसोर्सेस सो इंडियन पीपल आर स्टिल डिपेंडेंट ऑन एग्रीकल्चरल इकोनॉमी इन इंडिया दो इंडस्ट्री बर्तमान इंडस्ट्री इंडस्ट्रियल एक्सपेंशन संप्रसारण भारत में घटुचे कि इनस्पाइट अफ दैट मेजोरीटी अफ इट्स पपुलेसन आर डिपेंडिंग ऑन एग्रीकल्चर बिकज एग्रीकल्चर इज द सन अफ वन ऑफ इंडियन लाइवलीहुड एंड इंडियन लाइफ ভারতীয় মানুষের জীবনর মৌলিক জিনিস হচ্ছে এটা তেমন সেই হ্যাভ টু পে মচ আটেনশন মোর আটেনশন পে টু দ ল্যান্ড ইউজ আন্ড ল্যান্ড ম্যানেজমেন্ট তেমন সেই ল্যান্ড ইউজ এবং ল্যান্ড ম্যানেজমেন্ট উপরে আমি সফিসিয়েন্ট গুরুত্ব দেওয়া পড়ব বিকজ আজ জমি অছি তো আমি অছে এবং ইউ হ্যাভ সিন সেই ওনলি ফর দ্যাট ল্যান্ড হাউ মেনি ওয়ার্ল্ডস ওয়ার্ল্ড ওয়ার্স হ্যাজ বিন ফট starting from Mahabharata to First World War, Second World War, and kete kete wars bhalne ga to humko sab bahut wo ye thi only for because of that land, acquisition of land. So that's why many bloods had been flooded, many rivers has been flooded with blood because of land. And the land is the basis which provides, which feeds us, which gives water to drink us. So this is the importance of land. So land ra control, ল্যান্ড আমার আক্সেস আছে ল্যান্ড কু নো ডাউট বট হাউ টু কন্ট্রোল ইট ইফেক্টিভ কন্ট্রোল ফ্রুটফুল কন্ট্রোল এবং হাউ টু ম্যানেজ ইট সো ম্যানেজিং ল্যান্ড ইজ অলসো মোস্ট ইম্পর্টেন্ট সো দেন ফিজিওগ্রাফিক ফিচর অফ ল্যান্ড ইন ইন্ডিয়া সো ইন্ডিয়ারে আমার ল্যান্ড অছি কহিলি পৃথিবীর ভারত হচ্ছে ভৌগোলিক অঞ্চল দেশ সপ্তম দেশ আহ বড় বড় দেশ সব অনেক যেমন আমার চাইনা চাইনার ভৌগোলিক অঞ্চল বহু সেই দেশ তার ডেনসিটি কম আমার ডেনসিটি অধিকা তেমন জিওগ্রাফিক্যাল ফিচর সব আমার কম বা ফিজিওগ্রাফিক ফিচর আমার যে ভারতের যে ল্যান্ড আছে তার সব ফিজিওগ্রাফিক কম সো ভারতের যে ল্যান্ড আছে এটা দ্যাট ল্যান্ডমার্কস অফ ইন্ডিয়া কম্প্রাইজিং এ সবকন্টিনেন্ট ইজ এ লার্জ পেনিনসুলা এটা গোটে পেনিনসুলা পেনিনসুলা কহিলে আমি গোটে গোটে যেতবে গোটে ল্যান্ড মাসটা গোটে সমুদ্র বিকট বলে এন্ট্রি করে যাইব সেটা আমি গোটে পেনিনসুলা বলে কইতাম অ্যান্ড দিস Indian peninsula covers an area of 328 million hectares of land. 328 million hectares of land. Amar jete land area chi, eta hocche 328 million hectare land. And it supports a population of 135 crores. Ebong ei onchol 135 koti lokonku jiban jiban pradan korchi ba support korchi. Panchibare sahajya korchi. তেমন দিস ভাস্ট ল্যান্ড ইন্ডিয়ান পেনিনসুলার কতগুলো জিওগ্রাফিক ফিচর আমি দেখবা হাউ ইজ সিচুয়েটেড সো ইন দ্য নর্থ ইন্ডিয়া ইট ইজ বর্ডার্ড বাই ইন্ডিয়া ইজ বর্ডার্ড বাই ইন দ্য নর্থ সাইড ইন্ডিয়া ইজ বর্ডার্ড বাই দ্য হিমালয়ান মাউন্টেন আমার উত্তরের কি অছি না হিমালয় পর্বত অছি উইচ কভার্স অ্যান এরিয়া অফ 250 কিলোমিটার লেন্থ তার লম্বা হচ্ছে প্রায় 250 কিলোমিটার এবং যার ওয়াইড হচ্ছে প্রায় বিভিন্ন জায়গায় ভিন্ন ভিন্ন অছি 200-400 কিলোমিটার পর্যন্ত আর ওয়াইড রয়েছে গোটে গিভস এ প্রোটেকশন টু ইন্ডিয়া ইন দ্য নর্থ সাইড দেন সেকেন্ড এর ইট হ্যাজ এ কোস্ট লাইন অফ 5700 কিলোমিটার কোস্ট লাইন মানে আমার যে সমুদ্র উপকূল অঞ্চল এর উপকূল অঞ্চল ভারতের প্রায়ত 5700 কেন আর তিন পটে সমুদ্র রয়েছে ইউ নো দ্যাট বঙ্গোপসাগর ইন দ ইস্ট পূর্বে বঙ্গোপসাগর সেপটে আরব সাগর সেপটে ভূমধ্যসাগর এমনি ঘেরি রয়েছে ভারতের তিন পটে সমুদ্র এবং গোটে পটে হচ্ছে
केवल हिमालय पर्वत माला. सो दिस ए नेचुरल, दिस गिव्स ए नेचुरल बाउंड्री टू आवर ज्योग्राफिकल लैंड एंड मेंटेन द प्रेजेंस ऑन अनपैरेलल्ड हाइड्रोलॉजिक क्लाइमेटिक एनवायरनमेंट. बट हाइड्रोलॉजी, हाइड्रोलॉजिकली वाटर ऑफ वाटर मैनेजमेंट वाटर रिलेटेड. सो हाइड्रोलॉजी स्टडी ऑफ वाटर. सो हाइड्रोलॉजिकल गोटे क्लाइमेटिक एनवायरनमेंट दौर किए आमर यू तीन पटे समुद्र एवं गोटे पटे हिमालय. क्या हिमालय जो सब बरफपात होता क्रिएट वेरियस रिवर्स लाइक गंगा, गंगार जो सब पा आस गंगा पवित्र कहा जाए तो रिलीजियस दृष्टि गंगा पवित्र कह जाए. द्वितीयत गंगार पाटा कौन आस ग्लेसीयर आसटा कि तरली कि आस बरफ तरली आस विशुद्ध पा कि बाटे आम इंडस्ट्री फिंडस्ट्री कर नष्ट कर सारे से अलग कथा कि गंगार पा प्योर. सो दैट सो से उत्तर पहाड़ थी माउंटेन थी बरफ पड़ी से नदी सृष्टि आमपाई एवं गंगा नदी कूल के सभ्यता गढ़ी उठी मैजामन सिंधु नदी जो सिंधु नदी थी ट्रेडिशनल इंडस वैली सिविलाइजेशन तार कूल गढ़ी उठाला. एवं दैट सो वाटर इट सफिसीयंट वाटर वाटर गिवस ए हाइड्रोलॉजिक आमको गोटे हाइड्रोलॉजिक क्लाइमेट दिए. तेणु गंगा से जो सिंधु सुपत सिंधु नदी ये सबूर वाटर भारतीय उपमहादेश को प्रदान करुला गोटे हाइड्रोलॉजिक क्लाइमेट. कहीं वाटर बिना तो पा मानने किसी करना एग्रिकलचर रिक्वयर्स वाटर. तेणु सफिसीयंट वाटर प्रकृति आमको दे जो लैंड दे बहुत भल लैंड फर्टाइल लैंड दे. सेकेंड सेकेंड हूँ कैरेक्टरिस्टिक जियोग्राफिक फीचर हूँ इंडिया इंडो गैंगेटिक प्लांट्स स्ट्रेच आर द फीट ऑफ द नॉर्थ हिमालयस माउंटेन. उत्तर जो महा हिमालय रहा हिमालय पाद देश तार रोज इंडो गैंगेटिक प्लेन समतल अंचल पंजाब गैंगेटिक समतल अंचल रोज जोटा कि बिल्ट अप फ्रॉम रिवर फ्लोइंग फ्रॉम द हिमालयस. हिमालय जो रिवर सब आसी हिमालय तो बहुत रिवर बाहर इनक्लूडिंग जो गंगा भी आम कहे सब छोट छोट रिवर सब बहुत बाहर से जो रिवर सब बाहर से आमको बिल्ट फ्रम हिमालय जो गंगेटिक प्लांटा सृष्टि. द आलुभम और द सेडिमेंटरी मैटर डिपोजिटेड इन द वैलीज ऑफ लार्ज रिवर ये जो बड़ बड़ रिवर सब अच्छी तार उपत्य सब आलुभियम आउ सेडिमेंटरी मैटर सब डिपोजिट होल को भारी फर्टाइल कर. तेणु फल कौन द प्लेन्स आर थाउजेंड्स ऑफ मीटर डीप एंड फ्रम वन फोर्थ ऑफ द टोटल लैंड एरिया ऑफ इंडिया. तेणु से गंगेटिक अंचल भारत समुदाय लैंड एरिया बहुत बड़ अंचल से अंचल रही है. तेणु तार स्क्वायर किलोमीटर हूँ 652,000 किलोमीटर स्क्वायर किलोमीटर रही इंडो गंगेटिक जो प्लेन समुद्र अंचल. थर्ड कैरेक्टरिस्टिक फिजियोग्राफिक फीचर्स हूँ द सेंट्रल हाइलैंड्स कंप्राइज ए ब्लॉक ऑफ माउंटेन्स हिल्स एंड प्लेटेक्स. सेंट्रल हाइलैंड्स केन्द्रीय उच्च उच्च जमी जोटा कि आमर माउंटेन ब्लॉक्स छोट छोट माउंटेन पहाड़ पर्वत प्लेटेक्स ए एरिया टा बाय वैलीज व्हिच आर कवर्ड विथ फॉरेस्ट एगुड़ा सब फॉरेस्ट बेसी अच्छे अंचल जो सेंट्रल हाइलैंड रही सब विभिन्न प्रकार फॉरेस्ट बा जंगल रही. सेंट्रल हाइलैंड्स कवर 1/6 ऑफ द टोटल लैंड एरिया ऑफ इंडिया. आमर यो पहाड़ पर्वत अंचल आमर समुदाय भारत भौगोलिक अंचल 1/6 छाग रु भागे कवर कर रखी. तेणु नेक्स्ट अनदर फोर्थ कैरेक्टरिस्टिक फिजियोग्राफिक फीचर हूँ इंडिया द ट्रायंगल शेप्ड पेनिनसुलर प्लेटू. फोर्थ फीचर हूँ ट्रायंगल त्रिभुज भाया गठित पेनिनसुलर प्लेटू अंचल अंचल यही चारिटा फीचर रही भारतीय जो भौगोलिक अंचल रही आम जो जोग्राफिकल एरिया रही तार ये चारोटी फीचर आम देखा. गोटे है हिमालयन माउंटेन देन थर्ड सेकेंड है इंडो गंगेटिक प्लेन थर्ड है सेंट्रल हाइलैंड एंड फोर्थ हूँ ट्रायंगुलर शेप्ड पेनिनसुलर प्लेटू पेनिनसुलर प्लेटू. यही चारि प्रकार जो रहा कवर ये पेनिनसुलर प्लेटूटा लिटिल मोर 1/3 अफ दि टोटाल लैंड एरिया अफ इंडिया. यहाँ आम समुदाय भारतीय जनसंख्या भारतीय भौगोलिक अंचल तीन भाग रु भागे लैंड को कवर कर. इट इज द इलिवेशन रेंज फ्रम 300 to 900 मीटर्स एंड एक्सटेन्सीव प्लेन्स कवर इज सरफेस. यार सरफेसटा इन स्प्रेड कर रही एरिया इज फेयरली ड्रेन्ड बाय सेवरल रिवर्स फ्लो फ्रम वेस्ट टू ईस्ट. यही अंचल गुड़ाक बहुत अंचल यहाँ पृथ्वी भौगोलिक अंचल भारत भौगोलिक अंचल तीन भाग रु भागे ये सब नदी गुड़ाक पश्चिम रू पूर्व को फ्लो कर.
फ्लो करिकि ए जमी गुडाको बहुत फर्टाइल करिछन्ति जेउटा कि हमारा देखियो सब नदी गुडाक वेस्ट टू ईस्ट ओडिशा जो नदी देखु वेस्ट टू ईस्ट की सो दिज फोर आर द जियोग्राफिक फिजियोग्राफिक फीचर अफ आवर लैंड देन लैंड यूटिलाइजेशन एंड रिलेटेड इकोलॉजिकल प्रॉब्लम लैंड टा तो आम यूज करवा ना सो पॉपुलेशन एवरी डे बाय डे द प्रेशर ऑन लैंड हैज बीन इंक्रीजिंग जमी उपरे चाप दिनकु दिन बढ़िबार लागिछ द लैंड हैज बीन यूटिलाइज्ड सब डिवाइडेड एंड फ्रेगमेंटेड ड्यू टू पार्टीशन हमर जते भाई अछि से गोटे परिवार रे हमर सब जमी सब अछि पैरेंटल प्रॉपर्टी सब जो अछि लैंड प्रॉपर्टी ताकु हम सब भाग भाग करू छै जमी लैंड डिस्ट्रीब्यूटेड होछि मोर हाउसेस पॉपुलेशन बढ़िबार मोर हाउसेस आर बिल्ट मोर स्कूल्स कॉलेज हॉस्पिटल्स आर बिल्ट मोर रोड्स आर बिल्ट तेणु जो जमी अच्छी एग्रीकल्चर पर्पस यूर बारंबार यूज कर चलचे तेणु लैंड को अनेक वे आम व्यवहार करे जिते जनसंख्या बढ़ुची जमी उपर चाप बढ़ुची जिते जनसंख्या बढ़ुची से घर या हाउसिंग या तेणु एग्रीकल्चर जमी पर्टिकुलरली कमी कमिका जाऊँ पर्टिकुलरली देखि तुम जो टाउनशिप डेवलपमेंट हो इंडस्ट्री दरकार हम से लैंड दरकार स्कूल बिल्ड हम लैंड दरकार टाउन एक्सपेंशन होची लैंड दरकार टाउन में घर बिल्ड कर लैंड दरकार सो यहाँ हेले बड़े आम एग्रीकल्चर लैंड कमी कमिका जाऊँगी तेणु लैंड मैस आम जो सब आलोचना कले लैंड मैस फिजिकल फीचर यहाँ को आम चारोटी कैटेगोरी आम व्यवहार करते लैंड आम रहा भारत गोटे देश जहाँ लैंड अच्छी जमी अच्छी चारि भाग में व्यक्त करवा गोटे कौन ना ग्रेजिंग लैंड ग्रेज जो एनिमल मैंने पशु मैंने चरवे वेस्टलैंड पतित जमी जो सब पड़ रही था यूटिलाइज न था क्रॉपलैंड कहे जो चाष हुए फॉरेस्ट आउ किसी रहा फॉरेस्ट एगुड़ा है सब चारिटा लैंड को आम चार भाग में व्यक्त ये जो चारिटा भितर फॉरेस्ट लैंड आर सब्जेक्ट अफ आम फॉरेस्ट लैंड क्या पर पढ़ा सो नाउ वी डिस्कस अबाउट द ग्रेजिंग लैंड ग्रेजिंग लैंड टा कौन हूँ ना ह्यूमन एंड एनवायरमेंटल प्रॉब्लम अराइजिंग आउट ऑफ द प्रेजेंट स्टेट ऑफ लैंड इज सक्सेस आम जिते सब प्रॉब्लम आरंभ होती मानवीय एवं परिवेश प्रॉब्लम तार हूँ ये लैंड को एक्सेस कंट्रोल और मैनेजमेंट को नहीं अनेक समय आम देश में लैंड एक्सेस जमीर मालिकाना केमी हे समय विभिन्न समय बदल देखा जा गोटे समय राजा मान जमी थी तापर आसला जमीदार मानक जमीदार मान लोक आसला एमती कंट्रोवर्सी भितर चली सो ये रिगार्डिंग द एक्सेस हाउ द लैंड ओनरशिप मैनेज एक्सेस टू लैंड लैंड टैक्सेस जो जमी कर आपरे डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ लैंड लैंड रिफॉर्म जो भू संस्कार आईन ये सब गुड़ाक रिलेटेड टू लैंड एक्सेस लैंड एक्सेस जड़ित आम कमी कंट्रोल करवामती मैनेजमेंट कर तार उपर ये आम देश सफलता निर्भर कै तेणु मोस्ट ऑफ द इनफॉरमेशन अबाउट द थ्री टाइप्स ऑफ लैंड यूनिट जोड़ा आम कह वेस्ट लैंड क्रॉप लैंड ग्रेजिंग लैंड ये सब आम गोटे बही लिखी गोटे रिपोर्ट अच्छी द स्टेट ऑफ इंडिया एनवायरमेंट रिपोर्ट आ गए हूँ सेकेंड सिटीजन रिपोर्ट जोटा 84-85 मसीह प्रायत यह सब पब्लीश होता एवं से गुड़ाक सब डिस्क्राइब कर ग्रेजिंग लैंड एंड प्रॉब्लम्स डिपेंडेंट ऑन एनिमल हस्बेंड्री ग्रेजिंग लैंड को आम कौन बुझे जो ग्रेजिंग कौन का बुझे लैंड एसेंशियली रेफर्स टू द ग्रेजिंग लैंड फेस द ग्रेट डेंजर ऑफ लूजिंग द आइडेंटिटी वर्तमान युग में आम गोटे समय था जो ग्रेजिंग लैंड पर्याप्त था इनिशियल स्टेज कहीं मनीषर प्रथम एसोसिएट थिला किए ना काउ मनीष पशु डोमेस्टिकेशन आम एनिमल जो शिखला शिफ्टिंग कल्टिवेशन ये परे परे से डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल कला तार काउ वाज हिज बेस्ट फ्रेंड से काउ को गाय देवता बोली पूजी माँ बोली पूजुच सो कहीं काउ वाज एन एनिमल हैज बीन एसोसिएटिंग विद मैन सिंस द इंसेप्शन ऑफ ह्यूमन सिविलाइजेशन सो ग्रेजिंग टाइम कहीं से गाई जो चाष कला बुलक जो कला चाष बुलक को लेकिन से लैंड को लेकिन होता
तेणु एग्रिकल्चर रिलेटेड ये संख्या अधिक था काउ आउ गुलाब जो मैंने कि व्यवहार होते एग्रिकल्चरल एक्टिविटीज रे तेणु सेटल एग्रिकल्चर जिते आरंभ होगा शिफ्टिंग कल्टिवेशन पर जिते नोमाड मैंने ह्यूमन बीइंग्स मैंने सेटल एग्रिकल्चर आरंभ कला से काउ यूज कले सरी मैंने बुलक यूज कले फर कल्टिवेशन पर्पसेस सो तेणु बर्तमान जुगर कितनी ग्रेजिंग तार आईडेंटिटी हरियाणा बसुच्छ कहीं बर्तमान बहुत लैंड पपुलेसन बढ़ी जाइए तेणु आम पड़िया जमी सब पतित जमी सब चाष कर चाष को जमी में पणत करुच्छू तो किसी पुणी घर करुच्छू कि जल पड़िया कर स्कूल कलेज करुच्छू मठ मंदिर करुच्छू एमती जब आम कर चलते दिन सुविधा होगा लैंड मंदिर गढ़ा गोटे बर्तमान मानिया होते के मंदिर गढ़ा और हाउ मेनि टेम्पल्स हाउ मेनि मस्क हाउ मेनि गिर्जाज विल्ड केते गढ़ा एवं केते जमी केते मैक्सिमम नंबर जमी आम कवर कर सब जी हम तर लोकाल मंदिर सब अच्छा कह जाए भारत तेतीस कोटी देवता आते देवता सृष्टि कर सो ये सब हूँ मैनेज जमी उपरे गोटे प्रभाव पकाउ गोटे ग्रेट डेंजर करें ग्रेजिंग लैंड इज ए ग्रेट डेंजर व्हिच सीम्स टू लूजिंग इट्स आइडेंटिटी तार परिचय हरवा अवस्था बच्चे देन तेणु ग्रेजिंग लैंड The best grazing lands in India exist in areas which report an unusual rainfall of more than 1200 mm and a dry season of just about 4 months in a year. जो भी 1200 mm वर्षा होती हो, छेती grazing land ऐसे गोती का रहेगा। एवं वर्षों को चार मास सूखीला रहती हो। खाली वर्षा सब दिन हैले छेती grazing जमी रही बनाए। जब जब हमारे चरापुंजी रे सभी जन वर्षा होती, छेती grazing जमी बेचे रही बने। तेणु ग्रेजिंग लैंड कहले आम यही एक क्लाइमेटिक कंडीशन अंचल ग्रेजिंग लैंड रिमाण अधिक देखा पाइबा मैक्सीम गोटे वर्ष 1200 mm वर्षा होती से चार मस शुखला रोले से जगह आम ग्रेजिंग लैंड पाइबा देन अल्टीच्यूड अफ 1000 मीटर थी ए ग्रेजिंग लैंड टेक द सेप अफ ए सावर्ना तुम गोटे सावर्ना अंचल देखी थी सावर्ना बृहत मालभूमि अंचल बोली कह जाए सावर्ना सो सही सावर्ना शेप रे एक ग्रेजिंग लैंड का अल्टीट्यूड रे थिबो ए सावर्ना इज एन एक्सटेंसिव ऑफ ओपन ग्रासी प्लेन सावर्ना होची कोनो गुडे संप्रसारित ग्रासी घास होइतिबो गुडे संप्रसारित अंचल जोडी घास थिबो और मिडोज विथ स्कैटर्ड श्रब्स एंड ट्रीज श्रब्स एंड ट्रीज कले छोटे छोटे सब गुडा आउ ट्रीज कले गछ छोटे छोटे गछ थिबो किन पूरा मैसिव ग्रास एरिया थिबो सेटा सही अंचल को हम सावर्ना बोली कहचे सो सावर्ना विथ ट्रीज एंड ऑल ग्रासेस shelter large kind of animals cattle e man ko sabu se shelter de kana pashu pakhi mane sethi ghaso charile phala patra paile e pani bi pile sethi rahile so that provides a homeland for them so the grazing da sethi beshi tha dekha jae grazing land so the steppers are extensive level plains without trees abhi to jage stepper sethi tree nathibo kin khali godani aithibo सेगुडा फाउंड इन सैंडी एंड सालाइन सॉइल इन वेस्टर्न राजस्थान एटा सब सैंडी बालिया टिके बालिया अंचल राजस्थान पश्चिम युवा सब देखा जाए माटी अंचल सो द ग्रास लेयर इज क्वाइट थिन एंड व्हिपी प्लांट फॉर फ्यू एंड फार बिटवीन देन द डेकन आसला द डेकन द लार्जेस्ट सावाना कंप्राइजेस श्रब्स बट द सॉइल हैज नाउ बिकम ऑलमोस्ट bear on the slopes of hills tenu e jo savanna re sethi bibhinna prakar shrub aur soil bhi thae so the ecosystem of both savanna and the steppers are generated under pressure bartan e jo savanna aur stepper jo sub grazing land amar thila seda bartan chapare achi that pressure from human population ko to pressure pauji na amar manavya janasankhya ete badhi chi je sei sabura anchal ra sankhya dinuk din kami kami ka jauchi So in India only the inaccessible and remote hill areas we do find a naturally formed savanna state ami kora hill area re ami bharat re eura dekhe pao bishes kari hill area aur inaccessible area jo ki accessibility nahi tu jai parila nahi to jai accessibility thile loko jai ki sethi ghar bose thile tau safa kar debe aur chani debe kintu eta ku tenu ami kora hill area re ami ei bhalia savanna ba grazing land kichhi pauche papers pauche Due to extensive use by animal and human beings, various forest ecosystem also degenerate, take the shape of savanna. ये तो का forest इधर मत जाओ, deplete करो ची. वो कारण रू ना excess use, extensive use of animals and human beings.
एनिमल्स समस्त संख्यार गोटे बालान्स रहा दरकार तेणु एनिमल्स यूज फल साबर्ना इन टर्न डिग्रेड इन टू सुगर स्टेपर्स साबर्नाटा स्टेपर जमीन परिणत होती गच सब जो नेचुरल ग्रेजिंग लैंड सब थी से गुड़ाक कमी जा मात्रा तेणु भारत अधिकांश ग्रेजिंग लैंड तेणु नाउ अंडर एग्रीकल्चर जिते सब ग्रेजिंग लैंड आम बहुत ग्रेजिंग लैंड थी कि सब बर्तन एग्रीकल्चर में परिणत होती होमलैंड परिणत होती घर में घर कर लोक किसी लोक अच्छा आउ कि लोक कौन कर एग्रीकल्चर पर्पसेस यूज कर इंडिया एनिमल पॉपुलेशन जब आम देखा तेल आम लाइफ स्टॉक पॉपुलेशन इंडिया हूँ सबुठ अधिक आम 2001 बेलू आम कैटल संख्या थी 219 मिलियन पाखा 219.64 मिलियन कैटल संख्या बफालो संख्या थी 94 मिलियन आप मेढा मेढा संख्या थी प्रायत 58 मिलियन एवं छेली मान 17 मिलियन दिस वाज स्टार्टेड इन 2001 एंड दिस वाज सपोज टू बी द हाइएस्ट सबुठ हाइएस्ट थी ये डाटा एवं यहाँ को आम एवं अवश्य तार टिके टिके आगे अल्प बढ़ी विशेष बढ़ूनी कहीं जेहतु आम बर्तमान टेक्नोलोजी यूज करें एग्रीकल्चर आम पावर टिलर ट्रैक्टर यार यूज फल आम जो यूज अफ बुलक्स बुलक जो सब बलद प्रत्येक घर दुई दीटा मिनिमम बलद मिनिमम समस्त दुईटा अति गरीब लोक हेल्ला गोटे बलद मिनिमम थी गोटे गाई होता कि सब कमीगला कहीं जेहेतु आम बर्तमान ये जो चाष कमटा प्रायत अधिकांश जगार जो मईसी आ बुलक मान कर बफालो बुलक मान कर पहाड़िया अंचल प्रायत मईसी मान कर प्लेन अंचल बुलक बलद मान कर संख्या रखे लोक मैंने प्राय गोटे गोटे गाँव में बलद ना के गाँव बलद आदौ ना गोटे समय थी गोटे गाँव रु थी गोटे कैटल फिल्ड थी कैटल फिल्ड थी और समस्त गाँव को लोक जो मैंने चाषवास जो समय नथब से समय गाँव जन जन पाई कर चढ़ाई नौते सो दिस वाज दिस सिस्टम तेणु जन संख्या बहुत परिमाण में थी तेणु बर्तमान से संख्या टी द मास ऑफ लाइफ स्टॉक पॉपुलेशन वर्ल्ड नीड थर्ड इन रियली ह्यूज क्वांटिटी एत जो परिमाण रही सब बलद बाछुरी गाई मईसी मेढा छेली सब खाइबे ना नहीं कौन खाइबे से फर दिस दैट अल्सो क्रिएट ए प्रेसर ऑन लैंड सेटा ग्रेजिंग लैंड आवश्यकता अच्छी से जमी उपर तेनाली ग्रेजिंग लैंड किसी रखा पड़ो ना खाइबे कौन तुम तो आर्टिफिशियल फूड दे पारे ना सो दिस रिक्वायर्स तापर 30 मिलियन हेक्टर्स ऑफ ग्रेजिंग लैंड आर सिंपल नॉट एनफ आम देश में 13 लक्ष 13 मिलियन 13 न्यू ग्रेजिंग लैंड अच्छी किंतु ताहा पर्याप्त नुहे जैसे कि परिमाण में आम अच्छा कैटल सब संख्या अच्छा सो तो डिस्ट्रिक्ट मिजोराम गोटे डिस्ट्रिक्ट एवं गुजरात हरियाणा महाराष्ट्र पंजाब रतक डिस्ट्रिक्ट अधिकांश ग्रीन फिडर अच्छी से मैंने अधिक परिमाण में गाई रखती सब तेणु से गुजरात तुम जान गुजरात जो प्रबल गाई रखती अमूल देखिए अमूल अमूल देखि अमूल हूँ गुजरात अमूल जो खाऊ यूज करा गुजरात तैयारी प्रडक्ट एमपेड ये सब संस्था करे सो अमूलटा हूँ अमूलटा हूँ गोटे वेड आम अमूल यूज कर अमूल विषय में कम जाने क्या अमूल फुल फर्म युवा नुन मैडम नुन द फुल फर्म अमूल अमूल हूँ अहमदाबाद मिल्क यूनियन फेडरेशन यूनियन लिमिटेड अमूल अहमदाबाद मिल्क यूनियन लिमिटेड अमूल सो दिस अमूल वाज प्रड्यूस्ड इन गुजरात तेनाली सब लैंड किसी ये सब एरिया ग्रेजिंग लैंड किसी अच्छी से सब अच्छी अधिक परिमाण रही किंतु बाकी अन्य जो रहा रेस्ट अफ दि इंडिया जो सब स्टेट रे सी एनिमल फीड्स एंड क्रॉप रेसिड्यूज एंड फॉरेस्ट फॉलो लैंड पंचायत लैंड आम बाकी आज जो देश राज्य सब रहा जो मैंने सब गाई रखुच्ची से सब गाई कौटी करेंगे ग्रेजिंग लैंड प्रायत कम बहुत कम थाए से गुजरात बड़ा ना था रही कौन कमी ना से सब रास्ता कर कौटी नदी बंध तल कौटी कौटे गोटे पड़िया बैचान्स कौट थी
ଏଇସବୁ ଜାଗାରେ ତାଙ୍କୁ ଚଳାନ୍ତି, ନଈ ଗୁଡ ରୋଡ୍ ସାଇଡ୍ ୱେଷ୍ଟ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ କୋଉଠି ପତିତ ଭୂମି କୋଉଠି ଜଙ୍ଗଲ ନଳବାନ୍ଧ ପକେଇବେ ଏଇଠି ସବୁ ସେମାନେ ଫିଲ୍ କରନ୍ତି। ତେଣୁ ଗ୍ରେଜିଂ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଏପଟେ ପ୍ରାୟତଃ ଅନ୍ୟ ଷ୍ଟେଟ୍ ଗୁଡ଼ାକରେ କମ୍ ଥାଏ। ତେଣୁ ସର୍ଭାଇଭ୍ ଏବଂ ଦିସ୍ କାଇଣ୍ଡ ଅଫ୍ ଆକ୍ସେସ୍ ଟୁ ଫୁଡ୍ 9 out of 10 ଆନିମଲ୍ସ ଇନ୍ ଦ କଣ୍ଟ୍ରି ଷ୍ଟିଲ୍ ଗୋ ହଙ୍ଗ୍ରି। ତେଣୁ ଭାରତରେ ପ୍ରତି 10ଟା ଆନିମଲ୍ ପଶୁରୁ ଯେତିକି ଖାଦ୍ୟ ସେ ଖାଇବା କଥା ତାଠୁ 9 ଜଣ 9ଟା ଆନିମଲ୍ ଭୋକିଲା ରହୁଛନ୍ତି, ମାନେ ଯେତିକି ପରିମାଣର ଖାଦ୍ୟ ସେମାନେ ଖାଇପାରୁନାହାନ୍ତି। ଆମେ ତାଙ୍କୁ ଆର୍ଟିଫିସିଆଲ ଫୁଡ୍ ସବୁ ଦେଉଛୁ, କ'ଣ ନା ଏଗ୍ରିକଲଚରାଲ ୱେଷ୍ଟ ନଡ଼ା, ସେ ମୁଗ ବୋତି, ବିରି ବୋତି, କୋଳଥ ବୋତି, ଏଗୁଡ଼ା ସବୁ ୱେଷ୍ଟ ପ୍ରଡକ୍ଟ ଗୁଡ଼ାକୁ ଆମେ ତାଙ୍କୁ ଦେଉଛୁ, ଯେଉଁଟାକି ତାଙ୍କ ମାନେ ଏତେ ବିଶେଷ ହୁଏ। ତେଣୁ ସେମାନେ କିଛି ପରିମାଣରେ ହଙ୍ଗ୍ରି ହେଉଛନ୍ତି, ଭୋକିଲା ରହୁଛନ୍ତି, ଉପଯୁକ୍ତ ଖାଦ୍ୟ ସେମାନେ ଖାଇପାରୁନାହାନ୍ତି, ଯାହା ସହ ଦେ ଆର୍ ମିଲ୍ଚିଂ ଲୋ, ଏବଂ ସେଥିପାଇଁ ସେମାନେ କମ୍ କ୍ଷୀର ଦେଉଛନ୍ତି ବା ତାଙ୍କର କମ୍ ଶକ୍ତି ଏପ୍ରକାର ସବୁ ହେଉଛି। ତେଣୁ ଡିଗ୍ରେଡେସନ୍ ଅଫ୍ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ୱିଙ୍ଗ ଟୁ ଓଭରଗ୍ରେଜିଂ ଜେନେରେଟ୍ ଡିଜର୍ଟ। ତେଣୁ ପୁଣି ତାର ଗୋଟେ ପିରିୟଡ୍ ଅଛି, ଏହା ପାଇଁ ଗୋଟେ ତଳିଆକୁ ଯଦି ଗ୍ରାସି ବା ସାବାନ୍ନା ଏଭଳିଆ ଅଞ୍ଚଳକୁ ଯଦି ଓଭରଗ୍ରେଜିଂ କରିବୁ, ଅତ୍ୟଧିକ ଗୋରୁକୁ ନେଇ ସେ ଛାଡ଼ିଦେବୁ, ସେମାନେ ଓଭରଗ୍ରେଜିଂ କରିଦେବେ, ଚରିଦେଇକି ପୁରା ମୂଳ ଉପାଡ଼ିଦେବେ, ଘାସ ବଢ଼ିବାକୁ ସ୍କୋପ୍ ପାଇବ ନାହିଁ, ତାହେଲେ କ'ଣ ହବ ନା ସେ ଅଞ୍ଚଳ ଗୁଡ଼ା ଡେଜର୍ଟ ହେଇଯିବ। ଆଣ୍ଡ ଏବଂ ଦିସ୍ କଜେସ୍ ଏ ଚେନ୍ ଅଫ୍ ରିଆକ୍ସନ୍ ବିକଜ୍ ଏ ବ୍ଲାକ୍ ଅଫ୍ ଗ୍ରେଜିଂ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ରିଡ୍ୟୁସେସ୍ ଆନିମଲ୍ ପ୍ରଡକ୍ଟିଭିଟି। ଯଦି ଗ୍ରେଜିଂ ଲ୍ୟାଣ୍ଡର ଅଭାବ ହବ ତାହେଲେ ଆନିମଲ୍ଙ୍କର ପ୍ରଡକ୍ଟିଭିଟି, ଉତ୍ପାଦକତା କମିଯିବ, ତାଙ୍କର କ୍ଷୀର ଦେବା କମିଯିବ, ହୁଇଚିନ୍ ଟର୍ନ ବଦଳରେ ଯେଉଁଟାକି ଆମ ପାଇଁ ଡିଜାଷ୍ଟର୍ସ ହେବ ଇକୋନୋମି ପାଇଁ। ସପୋଜ୍ ଆମର ଯେଉଁ ଇକୋନୋମି ବା ବର୍ତ୍ତମାନ ସେଲ୍ଫ ହେଲ୍ପ ଗ୍ରୁପ୍ ମାଧ୍ୟମରେ ଓଡ଼ିଶାରେ ଯେତେ ଓମ୍ପେଡ୍ ହେଇଛି, ଯଦି ଆମେ ସବୁ ଗାଁ ଲୋକ ମାନେ ଗାଈର ଲୋକ ପାଇଁ ଗ୍ରେଜିଂ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଘାସ ନ ପାଇବେ, ଚୋକଡ଼ ଖାଇକିରି କେତେ କ୍ଷୀର ଦେବେ, ତାଙ୍କ ପ୍ରଡକ୍ଟିଭିଟି କମିଯିବ। ଘାସ ଖାଇଲେ ଯେମିତି ତାଙ୍କର ରହିବ, ତେଣୁ ଯେତେ ଚୋକଡ଼ ଆମେ ଦେଉ ସେଟା ସପ୍ଲିମେଣ୍ଟ ଦେଉଛୁ, ଆମେ ଘାସ ସଫିସେଣ୍ଟ ଦେଇପାରୁନୁ ବୋଲି ଚୋକଡ଼ ପକଡ଼ ଦେଉଛୁ, ଚୋକଡ଼ ହେଇଛି ନେସେସରି କିନ୍ତୁ ତାର ଲିମିଟେସନ ଅଛି। ତେଣୁ ଆମକୁ ଏସବୁକୁ ଓଭରଗ୍ରେଜିଂ ଟାକୁ ମାନେ ଅନେକ ସମୟରେ ଭୋଗିଲା ରହୁଛନ୍ତି ଲୋକ ଆନିମଲ୍ ମାନେ ମାନେ କଲ୍ପ୍ରିଟ୍ ଇଜ୍ ଓଭରଗ୍ରେଜିଂ। ତେଣୁ ଓଭରଗ୍ରେଜିଂ ହେବା ଦ୍ୱାରା ଆମେ ଅନେକ ସମସ୍ୟାର ସମ୍ମୁଖୀନ ହେଉଛୁ। ଆଜ୍ ଦ ଗ୍ରେଜିଂ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ହାଭ୍ ଡିକ୍ରିଜଡ୍, ଦ ପ୍ଲାନର୍ସ, ପଲିସି ମେକର୍ସ ଆଣ୍ଡ ଇମ୍ପ୍ଲିମେଣ୍ଟର୍ସ ଇନ୍ ଦ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ହାଭ୍ ଟେକନ୍ ଲିଟିଲ୍ ଆକ୍ସନ୍ ଟୁ ସେଭ୍ ଦ ଗ୍ରେଜିଂ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ। କିନ୍ତୁ ପ୍ଲାନର୍ ଆଉ ସରକାର ଏମାନେ ସବୁ ତା ପାଇଁ ଉଚିତ ପଦକ୍ଷେପ ଗ୍ରହଣ କରୁନାହାନ୍ତି। ସୋ ତେଣୁ କ'ଣ ହେଉଛି ନା ଏଇ ଗ୍ରେଜିଂ ଲ୍ୟାଣ୍ଡଟା କମିଯାଉଛି। ମେନି ଇରିଗେସନ୍ ସ୍କିମ୍ସ ଲଞ୍ଚ ଇନ୍ ଟୁ କ୍ରପ୍ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ୱିଦାଉଟ୍ ପେଇଙ୍ଗ ଆଟେନ୍ସନ୍ ଟୁ ଦ ରିହାବିଲିଟେସନ୍ ଅଫ୍ ଗ୍ରେଜିୟର୍ସ। ଆମର ଇରିଗେସନ୍ ଯେଉଁ ଜମି ପାଇଁ କରାହଉଛି, ଆମେ ଗ୍ରେଜିଂ ପାଇଁ କିନ୍ତୁ ଇରିଗେସନ୍ ବ୍ୟବସ୍ଥା କରୁନାହୁଁ, କାରଣ ଆମେ ଜାଣିଛୁ ଗ୍ରେଜିଂଟା ସେ ଛାଁ ଛାଁ ଯେତିକି ହେଲା ହେଲା, ତା ପାଇଁ କିଛି ପ୍ଲାନିଂ ଆମର ନାହିଁ ବା ତା ପାଇଁ କୋଉଠି ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ପ୍ରୋଟେକ୍ସନ୍ ବା ଗ୍ରେଜିଂ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ପାଇଁ ପ୍ଲାନ୍ ଏସବୁ କିଛି ଆମ ଦେଶରେ ନାହିଁ। ତେଣୁ ଗ୍ରେଜିଂ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଉପରେ ହେଭି ପ୍ରେସର ପଡୁଛି, ଯେଉଁଟାକି ଆମର ଆନିମଲ୍ ଇଏ ପ୍ରତି ଗୋଟେ ସମସ୍ୟା ସୃଷ୍ଟି କରୁଛି। ଦେନ୍ ୱେଷ୍ଟ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଆଣ୍ଡ ଦେୟାର ଇଫେକ୍ଟ ଅନ୍ ଆୱାର ପପୁଲେସନ୍, ମୋର ପର୍ଟିକୁଲାରଲି ରୁରାଲ ପପୁଲେସନ୍। ତେଣୁ ଗ୍ରେଜିଂ ଲ୍ୟାଣ୍ଡର ୱେଷ୍ଟ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ସରି ୱେଷ୍ଟ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ କହିଲେ ପତିତ ଭୂମି, ଯେଉଁଟା ପଡ଼ିଆ ପଡ଼ି ହେଉଛି ଯେଉଁ ଜମି ବା ଯେଉଁଟା ସେମିତି ରହୁଛି। ତେଣୁ ଏଇ ଯେଉଁ ପଡ଼ିଆ ଜମି ସବୁ ରହୁଛି ୱେଷ୍ଟ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ, ସେ ତେଣୁ ଏରିଆ ଅଫ୍ ଅନ୍କଲ୍ଟିଭେଟେଡ୍ ଅର୍ ଡିଭାଷ୍ଟେଟେଡ୍ ଲ୍ୟାଣ୍ଡକୁ ଯେଉଁ ଅଞ୍ଚଳ ଗୁଡ଼ିକ ଡିଭାଷ୍ଟେଟେଡ୍ ବା କିଛି ୟୁଜ୍ ହେଉନାହିଁ କିମ୍ବା ଆମର ଅନ୍କଲ୍ଟିଭେଟେଡ୍ ଅଛି, ଅନ୍କଲ୍ଟିଭେଟେଡ୍ ଅର୍ ଡିଭାଷ୍ଟେଟେଡ୍, ତାକୁ ଆମେ ୱେଷ୍ଟ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ବୋଲି କହୁ ବା ଓଡ଼ିଆରେ କହିଲେ ପତିତ, ଯେଉଁଟା ପଡ଼ିଆ ପଡ଼ି ରହିଥାଏ, ପଡ଼ିଆ ଭୂମି ବା ପତିତ ଭୂମି, ଯେଉଁଟାକି କୃଷି ହେଉନି କି କିଛି ୟୁଜ୍ ହେଉନି କି ଗ୍ରେଜିଂ ଲ୍ୟାଣ୍ଡରେ କାମରେ ବି ଲାଗୁନି, ସୋ ସେଠି ଖାଲି ପଡ଼ିକି ରହିଛି ଶୁଖିଲା, ତେଣୁ ସେଟାକୁ ଆମେ ୱେଷ୍ଟ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ବୋଲି କହୁଛୁ। ଆଣ୍ଡ ଦିସ୍ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଇଜ୍ ଆଫେକ୍ଟେଡ୍, ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଏଇ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଗୁଡ଼ା କାହିଁକି ପଳେଇଆ ହେଉଛି ନା ସେଠି ଫସଲ ବି କିଛି ହୋଇପାରୁନି, କ'ଣ ପାଇଁ ନା ସେଟା ଆଫେକ୍ଟେଡ୍ ବା ସାଲିନିଟି, ସାଲିନିଟି, ଆଲକାଲିନିଟି ଆଣ୍ଡ ୱିଣ୍ଡ ଆଣ୍ଡ ୱାଟର୍ ଇରୋସନ୍, ଏଇ ୪ଟା କାରଣ ଯୋଗୁଁ ଜମି ଗୁଡ଼ାକ ପତିତ ଭୂମିରେ ପରିଣତ ହୋଇଛି। ଏହାଦ୍ୱାରା ଆଲକାଲିନିଟି ବଢ଼ିଯିବ, ସାଲିନିଟି ବଢ଼ିଯିବ ବା ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଇରୋସନ୍ ହବ ବା ୱିଣ୍ଡ ଇରୋସନ୍ ହବ। ତେଣୁ ଆମ ଭାରତରେ ପ୍ରାୟତଃ 1/3 ଅଫ୍ ଦି ଇଣ୍ଡିଆସ୍ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଆମ ପ୍ରାୟ ପତିତ ଭୂମି ହେଇ ପଡ଼ିରହିଛି, 3 ଭାଗରୁ ଭାଗେ ଜମି ପ୍ରାୟତଃ ୱେଷ୍ଟ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ହେଇ ଅନେକ ଜାଗାରେ ପଡ଼ିରହିଛି। ସୋ ଇଟ୍ ମେଜର୍ସ 100 million, ଏଇଟା ଯଦି ମାପ କରାଯାଏ ତାହେଲେ ପ୍ରାୟତଃ 100 million 100 ଏକର ଜମି ସେମିତି ପଡ଼ିରହିଛି, ତାର ଏଫେକ୍ଟିଭ। ତେଣୁ ଆମର ଦେଖିବ ଅର୍ବାନ ଏରିଆରେ ମଧ୍ୟ ସେମିତି ପଡ଼ିଯାଇଛି, ଯେଉଁଠି ବସ୍ତି ବାଲା ସବୁ ଆସି ରହିଯାଉଛନ୍ତି। ସୋ ଏଇଟା ସାଲିନିଟି ଆଣ୍ଡ ଆଲକାଲିନିଟି ଏଇଟା କ'ଣ,
nearly 7.17 million hectare of wastelands are affected by salinity and alkalinity. अपने जितने soil जो million अच्छी, तो प्राय 7.17 million hectare जमी salinity बा alkalinity द्वारा एटा को हमें कहजाउ कौन कहजाउ ना barren agricultural wasteland, barren land और agricultural wasteland भावे हमें देखो कौन कहजाउ. Then our wind erosion. Wind erosion gana na the total area eroded by wind, total geographical area eroded by wind comes to 13 million. That is a 13 million hectare jami wind erosion has come. And because of lack of properly worked out data, it is estimated that 1 to 2 million hectares of coastal land are affected by sand dunes. Jo jami ए जो बाली बाली ड्यून्स माने समुद्र कूल रु बाली पवन सुधी अच्छी केतक जगह जमी की सब बाली चरी जाए जो बाली चर जमी बोली कहते समुद्र नई कूल रु सब पवन रे बाली उड़ी अच्छी से जमी ऊपर बाली मारी जाए सेटी फसल रे सेटा को सैंड ड्यून कहते तेणु ये जो आम रही 13 मिलियन जमी विंड इरोजन ता भितर ए विंड रा प्रभाव जो बाली अच्छी बाली चर मारला का द्वारा बाली मारिबो पवन द्वारा तेणु सेटा मत ता द्वारा गोटे प्राय तो 2 मिलियन खंडे एक रु दुई मिलियन जमी होती है सैंड ड्यून कवर कर देन कोस्टल एंड सैंड ड्यून्स एंड एक्सट्रीम मॉइस्चर स्ट्रेस कॉज वियरिंग अवर लैंड बाय विंड तेणु एक्सट्रीम मॉइस्चर देखिए समुद्र कूल जब समुद्र पवन हो तुम किसी लगे किसी समय पर तुम शीत लगे कहीं आसी ना से पवन जो समुद्र को मॉइस्चर आसे तेणु से मॉइस्चर आसवा द्वारा से कोस्टल बेल्टर जमी गुड़ा प्रोडक्टिविटी अफेक्टेड हुए और सालिनिटी बढ़ी जाए तेणु 11 वेस्टर्न डिस्ट्रिक्ट अफ राजस्थान एंड 3 डिस्ट्रिक्ट अफ गुजरात एंड हरियाणा आर अफेक्टेड बाय विंड इरोजन सेठी सब विंड इरोजन जो क्या वेस्टर्न जो अच्छी सारा फार्मर भूमि जो सारा सॉरी फार्मर भूमि से फार्मर भूमि अंचल मरुभूमि अंचल बाली फाली आसी से विंड इरोजन देन कम टू वाटर इरोजन. वाटर इरोजन कहले लैंड टा खाली जे वाटर द्वारा विंड द्वारा इरोजन हुए ता नुहे वाटर द्वारा इरोजन हुए सो इन द फॉर्म ऑफ सीट इरोजन जमी हुए सीटा ना सीट इरोजन आकार है राभाइंस आकार है वाटर लॉगिंग है वाटर लॉगिंग जो सब पानी संत संख्या रही है वाटर लॉगिंग सोड रेभरिंग लैंड गिली इरोजन एंड सिफ्टिंग कल्टिवेशन लोक मैंने बेले बेले सिफ्टिंग कल्टिवेशन से एरिया कर दिखती सो ये जो इरोजन सब लैंड टोटल्स टू ये जो प्रकार इरोजन के 73.6 मिलियन हेक्टर पाखापाखि 63.6 मिलियन हेक्टर वाटर इरोजन द्वारा अफेक्टेड इतर सब बेसी गली इरोजन हो रवैन इरोजन होती मध्यप्रदेश चंबल ले एवं उत्तर प्रदेश जमुनानगर एवं गुजरात साबरमती एवं तार साबरमती नदी जो ट्रिब्यूटरी जो छोटा नदी सब होती तारीपुर एगुरा कहते सो राभाइन कहले जो राभाइन आम कहे राभाइन हूँ गोटे फर्म हुए केते फर्म हुए जो रेन ऑन सॉइल व्हिच इज नॉट प्रोटेक्टेड बाय कवर ऑफ सस्टेन्ड ग्रोथ वेजिटेशन जिते वर्षा है से गोटे वेजिटेशन ना जमी किसी गच ना कि घास ना कि गच ना तो कौन हम से गोटे क्रिएट मडी वाटर पार्टिकल सृष्टि करल फ्लो डाउन एलंग द मूविंग बॉडी ऑफ वाटर से जो पानीटा गड़ी जीव ताटी भी धोई तेणु से जो मटी जीव से दिस मुमेंट अफ सीप व्टर इज कल्ड सीट इरोजन ये जो खन मट सब मटी जीव देखिए गोटे किसी दिन पर जगह खान रहा सीट इरोजन कहुए तेणु राभाइंस आर डीप गर्ज व्हिच हैव मेनी गलीज रनिंग पारल टू ईच अदर एंड क्यारिंग ए हेवी लोड अफ सॉइल पार्टिकल्स ये जो अधिक सॉइल पार्टिकल जो नदी पड़े से आम राभाइन कहूँ नियर बाय रिवर रे डिपोजिट कर तेणु ये देखा जाए कि इंडिया लुजेस नियरली 8,000 हेक्टर्स ऑफ लैंड टू राभाइनिक अनुआनिक ये जो तेणु 8,000 पाखापाखी एकर यूर इरोजन घटी राभाइन रूप धारण कै सो से जो सॉइल इरोजन जो राभाइन्स जो चंबल उपत्य से जो डकायत मैंने सब लुचुते राभाइन मान द प्रोडक्शन पोटेंशियल ऑफ द एरिया लॉस्ट टू राभाइन तेणु राभाइन जो प्रोडक्टिव प्रोडक्शन पोटेंशियल जो जमीर कमी जाए
then how can some erosion the karana the process of reclamation should be started on water putting eguda rakha kariya pai wind erosion water erosion au soil erosion eku sab rakha kariya pai amar kon darkar na reclamation darkar process reclamation jadi water putting re ame nova tale ye erosion ku ame tike root kariya then au kon sab problem abo tar au other problem hochi etar betinta betita wasteland ra au other tinta problem hochi mining माइनिंग अंडरग्राउंड माइनिंग माइनिंग मिनरल्स ये तीन अफेक्ट करे आमर कौन वाटर ड्रेजिंग वेस्टलैंड पतित भूमि ये माइनिंग जो माइनिंग कौन माइनिंग सब साधारण माइनिंग टू टर्न्स अराबल लैंड्स इनटू वेस्टलैंड्स जोटा किसी जमी गच होता माइनिंग करवा वेस्टलैंड आम से पथर पत्र खोली आनवा कौन सब खनिज पदार्थ तथा बाहर कर जमी से पतित हो पड़ो तेणु माइनिंग जो आम जमी पतित होवार बहुत कारण अच्छे गोटे गुरुत्वपूर्ण भूमिका एवरी माइनिंग एंटरप्राइज नीड्स लैंड अप्रूव माइनिंग हेले जो माइनिंग हम से अंचल अच्छी ग्रेनेरी अच्छी गचपच अच्छी खनिज अच्छी रही से गोटे फरेस्ट भरिया होगी रही कि माइन से माइनिंग आरंभ है मैंने से पुणी रोड हम सी रही बिल्डिंग हम आडमिनिस्ट्रेट बिल्डिंग हम ऑफिस हम स्टॉक यार्ड हम जो खनी बाहर सी गोटे रत विराट जगह दरकार से खनिज संपद सब बाहर रेट ट्रांसपोर्ट हम ये जो ऑल दिस क्रिएट प्रॉब्लम ऑफ वेस्टलैंड से माइनिंग सरीगला से खनि सपोज सरीगला खनिज संपद सरीगला से एरिया कौन हम वेस्टलैंड नहीं पड़ी रहा तेणु से माइनिंग गोटे मेजर कॉज ऑफ तेणु सरफेस इनिशियल स्टेज रे सरफेस माइनिंग वेजिटेशन एंड क्रॉप सीड्स आर रिमूव सरफेस प्रथम सरफेस माइनिंग डीप माइनिंग हम से गुड़ाक ओवर टाइम यूज अंडर माइनिंग इम्पोर्टाइल किस दिन पर अंचल गुड़ा माइनिंग से अंचल काढ़ी से जगह इम्पोर्टाइल सो दे अंडरग्राउंड माइनिंग क्रेटर्स लाइक डिप्रेशन फॉर्म इन द लैंड बाय अंडरग्राउंड माइनिंग द्वारा डिप्रेशन हम एवं डेरेलिक्ट लैंड माइनिंग ऑफ मिनरल्स राजस्थान रे माइनिंग ऑफ मिनरल्स डिप्राइविंग ऑफ लैंड इज बायोलॉजिकल पोटेंशियल मिनरल गुड खनिज संपद गुड़ा जो पड़े मिनराल वाणिज्य खनिज संपद गला जोटा मिनराल जो गुड़ा जीव से गुड़ाक जो पड़े लैंड टा पूरा बायोलॉजिकल पोटेंशियल तरह हर जैविक पोटेंशियल दक्षता हर कौन जिन प्रडक्शन करने तेणु से पतित लैंड हो तेणु यही सब सॉइल इरोजन विंड इरोजन वाटर इरोजन माइनिंग underground mining mining minerals is these are the causes which are responsible for our wasteland pai egula sabu dai wasteland jara dai ebong our population upare madhe bahut prabhav raibo kon population prabhav na mana people will be affected lokoman ra economic arthanitika avastha dubha hobo kon the production kami jibo ei sabu anchal re depend kari chalutla lokoman ra नाना समस्यार सम्मुखीन होते सो से जो माइनिंग हम से एरिया लोक मैंने विभिन्न पल्यूशन पल्यूशन सामना करेंगे सो दिज आर द इफेक्ट ऑन दिस पॉपुलेशन तार पड़े देन क्रॉपलैंड्स ये गला वेस्ट लैंड कथा क्रॉपलैंड मैंने चाष जमी सो चाष जमी हूँ मेन सोर्स ऑफ सस्टेनेंस फॉर द पीपल चाष हूँ एग्रीकल्चर ये तो बेसिक रिसोर्सेस चाषर तो लैंड यूटिलाइजेशन पैटर्न इज कैरेक्टर बाय कंटिन्यूअस इंक्रीज द स्नो एरिया लैंड पैटर्न यूटिलाइजेशन पैटर्न लैंड को हमें केमिति यूटिलाइजेशन करू दैट इज इंपोर्टेंट तेणु आम लार्ज एरियाज ऑफ लैंड इन द गंगेटिक प्लेन कवर्ड विद द फॉरेस्ट मोगल पीरियड पर्यंत गंगेटिक लैंड में प्राय फॉरेस्ट जंगल में भर्ती था बर्तमान किंतु से अंचल गुडाक बर्तमान कल्टिवेशन ऑफ क्रॉप टू मीट द फुड नीड्स ऑफ द इंक्रीजिंग ग्रोइंग पॉपुलेशन आमर जो वर्धित जनसंख्यार आवश्यकता खाद्य आवश्यकता पूरण करने जो गंगेटिक प्लान किसी अंचल जोटा कि कवर होता फरेस्ट मोगल पीरियड पर्यटन प्राय फरेस्ट से कवर होता है बढ़ी जा जनसंख्या फिड करने जंगल काटी आम से चाष जमी कर तेणु क्रपलैंड आम एक्वायर करूँ अधिका अधिका तेणु ये जो कवर सब रहा कंट्री का टोटल एरिया
98 अनिश्चित बेलू 2005 पाखापाखि 2000 मसीहा बेलू एटा आमर ये जो क्रपलैंड एरिया थिला प्रायत 192.6 मिलियन हेक्टर 192.6 मीटर हेक्टर थिला आमर कौन क्रपलैंड क्रपलैंड एवं क्रपलैंड टा विभिन्न समय बढ़ी बढ़ी का जाए कहीं आम आकवार करू जमी मोगल पीरियड समय ये जमी गुड़ाक थे आम फरेस्ट थी बर्तन तेना आम 1960 दशक को आम क्रपलैंड थी 133 मिलियन हेक्टर किंतु बर्तमान से आसिक 192 एकर 10.6 मिलियन पहुंच रहा कमी पहुंचला कौट आसा जमी गुड़ गचर फैक्ट्री तैयारी कलु क्या नुहे तेणु आम गुड़ जमी बढ़े पारा ना तेणु जमीर ग्रोथ है फरेस्ट कवर कम वेस्ट लैंड कम क्रप लैंड बढ़ तेणु क्रप लैंड वेस्ट लैंड आई जो एग्रिकलचर लैंड वेस्ट लैंड क्रप लैंड वेस्ट लैंड ग्रेजिंग लैंड एंड भितर आम एकर सेकर करा सियाड़ कमे आड़े बढ़ो या कमे सियाड़े बढ़ो दिस इज द प्रोसेस दैट इज तेणु क्रप लैंड निहाती दरकार क्या ना मानव सभ्यता सृष्टि पार ना तेणु द परसिस्टेंट नीड फॉर ग्रोइंग मोर फूड will lead to either an increased crop area or to an intensified cropping. तेणु आम दुटा प्रकार उपाय करुचे बर्तमान मानने क्रप लैंड बढ़ेगा क्रप लैंड बढ़ेगा मैंने केमती बढ़ेगा कम वेस्ट लैंड कम ग्रेजिंग लैंड कम बढ़ेगा कि मन इच्छा बढ़े पारे जहाँ कि वेस्ट लैंड रखिपर रखा किसी ग्रेजिंग लैंड रखा तेणु किसी जो भी संभव करा आउ कौन कर सेकेंड उपाय कौन ना आम से उपाय से समय आमे से जमी को अधिक रिपीटेड यूज कर गोटे वर्ष गोटे जमी रु आगे गोटे थर कर दुई थर कले दुई थर बर्तमान तीन थर थ्री टाइम्स फोर टाइम्स तो जानते आम सब एच आई भी सीड आस यील्डिंग वैरायटीज ऑफ सीड्स एवं सेटा कम दिन में अमल अधिक अमलक्षम प्लस कम दिन में अमल जोटा आगे आम प्रायत धान 30-90 दिन दरकार कर एवं धान सब आसा 45 दिन 60 दिन में धान अमल हो सो दैट आम पाखे समय पाइला आम अधिक बर्तमान आगे लोक करते शारद बयाली दीटा करते धान बर्तमान शारद बयाली सांगे आम जो ये धान गोटे खरा खरा दिन गोटे धान शारद शारद डाड़ धान डाड़ शारद बयाली डाड़ बर्तमान तीन प्रकार लोक चाष कर थ्री टाइम्स तेणु थ्री टाइम दरकार पड़े फोर टाइम हम एमित अन्न जो बाकी तीन टाइम धान चाष कर समय अन्न क्या क्रप अदर भेजिटेबल्स एगुड़ा सब चाष कर तेणु रिपिटेसन आम बढ़ेगा तेणु बढ़िया द्वारा प्रडक्शन अधिक हम तेणु आम आ जमी भी बढ़े पारे तेणु बाध्य आम जमीन प्रडक्शन करने रिपिटेसन बढ़ेगा लैंड मान एग्रिकलचर प्रडक्शन र प्रडक्ट रिपिटेसन करमल करवा देखु फुड प्रडक्शन आम कले आम तार मिट कर टोटाल क्रप एरिया बर्तमान सुधा आम हूँ 177 मिलियन हेक्टर अच्छे सो दे कमी क्रप लैंड को आम ये करा पपुलेसन सपोर्टिंग कैपासीटी अफ लैंड इन एरिया कमी पपुलेसन सपोर्टिंग कैपासीटी आम भारत में जो जी जमी अच्छी से केते पॉपुलेशन सपोर्ट कर प्रति जमीर गोटे कैपासीटी थाए कि ये पॉपुलेशन को सपोर्ट करसेस है जमी पर नेगेटिव प्रभाव आणु देम डिफरेंट स्टडी शोज दैट विथ एप्रोप्रिएट मैनेजमेंट ऑफ द एग्रीकल्चर लैंड पोटेंशियल कैपासीटी टू सपोर्ट पॉपुलेशन कैन इनक्रीज 3.5 टाइम्स ऑफ द प्रेजेंट लेवल आम जी बर्तमान गोटे जमी जी पर जमी बर्तन जी जनसंख्या को सपोर्ट करी आम प्रॉपर्ली एप्रोप्रिएट मैनेजमेंट करवा उचित परिचालन जमीर करवा आम से जमीर सपोर्ट कैपासीटी जमीर जनसंख्या सपोर्ट कैपासीटी पॉपुलेशन सपोर्ट कैपासीटी को आम आउ दुई तीन भाग पर्यंत बढ़े पारा यहाँ कर एप्रोप्रिएट मैनेजमेंट आम करवा आम इंडिविजुअल बिल्डिंग न कर समस्त आम फ्लाट रहा स्कूल गुड़ाक अधिक कैंपस एरिया न नहीं आम मल्टी स्टोरेज बिल्डिंग करवा सो यू स्टेप सब विभिन्न प्रकार जब निपरबले जमीर पॉपुलेशन सपोर्ट कैपासीटी आम बढ़ी पार दे आउ कौन कर हाफ ऑफ इंडिया जियोग्राफिकल एरिया इन ऑलरेडी अंडर कल्टिवेशन
उनीहरूलाई मस्ट स्कोप फर इन्क्रिजिङ फर्दर। हाम्रो हाफ अफ जमी प्राइज चासेर अछि हामी तक अधिकार बढिपारिबा नाही। तेणु एग्रिकल्चर प्रोडक्शन हाज नट इन्डिकेटेड मेजर इन्क्रिज। तेणु एग्रिकल्चर प्रोडक्शन आमर बेसी बढ़ू ना। तेणु बर्तमान आम एग्रिकल्चर ग्रोथ जी हूँ पपुलेसन ग्रोथ एग्रिकल्चर ग्रोथ प्रायत सामान स्तर अच्छे। यदि आहरी पपुलेसन बढ़ला आमको आसुविधार सम्मुखीन होगा पड़ेगा। फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन दैट इज अ क्लोज लिंक बिटवीन रेट्स ऑफ सॉइल लॉस एंड द लॉस ऑफ प्रोडक्टिविटी। यदि सॉइल इरोजन जो होची ता सहित लैंड सॉइल प्रोडक्टिविटी प्रोडक्टिविटी ह्रास पाइबा आ भीतर एक क्लोज लिंक अच्छी बोली फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन मत देखिए। देन इट इज वेल नोन दैट 70% ऑफ फार्मर्स इन इंडिया प्रैक्टिस ड्राई फार्मिंग एंड ओनली 1/3 आर एंगेज्ड इन इरिगेशन फार्मिंग। आम तुम जान एटा गोटे ओल नोन फैक्ट दैट इंडिया एग्रिकल्चर डिपेंड ऑन मनसून। भारत एग्रिकल्चर टा मनसून उपर निर्भर करे मौसुमी जलवायु निर्भर करे। आम तेणु मेजर लोक आम चाष करती नेचर उपर निर्भर कर ड्राइ फार्मिंग करते आकी खुब कम लोक अच्छा इरीगेशन फार्मिंग निर्भर करती जलसेचन आम तो जन टोटल एग्रीकल्चर लैंड रू सरकार कहते 35% लैंड इरीगेटेड है कि प्राक्टिकाली एट तार अधा भी हम मैंने 20% मैक्सीम हम ये इरीगेटेड लैंड जो प्रकृत जमी पहुंच पड़े सरकार डाण खोलीदे भाविले ये सब डिस्टान्स पर्यटन इरीगेटेड हो गला ता भितर उच्च जमी अच्छी जो पा उठी पारे से हिसाब सरकार स्पेसीफिकाली जाए। तेणु ड्राइ फार्मिंग रिक्वयर्स कंजर्वेशन अफ बोथ सॉइल एंड वाटर। तेनाली जो ड्राई फार्मिंग हाँपे आमको सॉइल आउ वाटर लेवल भी बनाए ड्राई फार्मिंग करमर केमती वाटर लेवल जब कमिजी तेल ड्राई फार्मिंग कष्ट आम जो जमीन आम करे ये जो वाटर लेवलटा टे अच्छे यदि वाटर लेवल कम कमी जा ड्राइ फार्मिंग प्रॉब्लम तेणु तापर आम आसवा आट कौटी आम कौटी ड्राइ फार्मिंग करहब ना जोटी साधारण आम देखा सॉइल लॉस इज 51-100% फार्मर्स एंगेज इन ड्राइ फार्मिंग मिक्सचर क्रॉप्स रिगार्डलेस ऑफ द टोटल कैलोरीज प्रोटीन प्रोडक्शन जोटी 50-51-100% भितर लॉस होतिबो रेट ऑफ लॉस जो एति से माने ड्राई फार्मिंग करेंगे ड्राइ फार्मिंग विभिन्न प्रकार फसल करेंगे धर धान कले मुग करेंगे कलत करेंगे जो चाष करेंगे से रेट ऑफ सॉइल इज नेग्लिजिबल ए मिनिमम प्रोटीन रिक्वायरमेंट इज ऑलवेज प्रेजेंट इन द ऑप्टिमल क्रॉपिंग मिक्सचर तेनाली मिनिमम प्रोटीन रही है जो कम है देन प्रॉब्लम ऑफ सॉइल इरोजन से आउ गोटे प्रॉब्लम सॉइल इरोजन कहीं इंडिया हाज एनफ नेचुरल रिसोर्सेस इन टर्म्स क्लाइमेटिक सुइटेबिलिटी क्या भारत जी क्लाइमेट सुइटेबिलिटी अंचल अच्छी पृथ्वी प्राय अन्य देश में क्लाइमेट सुइटेबिलिटी अंचल ना से क्लाइमेटा उभय मनुष्य आमर चाषपाई बहुत उपयोगी अधिक परिमाण क्लाइमेट सुइटेबल एरिया आमर ये अच्छे जोटा कि एग्रीकल्चर पर सुइटेबल अन्य देश में सेतका ना कि आमर ये एग्रीकल्चर प्रोडक्शन कम आम निजे निजर आवश्यकता खाद्य आवश्यकता पूरण कर संपूर्ण सक्षम है ओडिशा रे एपर्यंत आलू अंडा ये सब आवश्यकता आम पूरण कर पार ना यदि ओडिशा रे ये सब पर्याप्त सुजोग अच्छे जो हो पार सो 85% ऑफ इंडिया लैंड हाज बोथ रेनफॉल एंड टेम्परेचर कंडीशन एडिक्वेट फॉर ग्रोइंग आमर जी अच्छी लैंड चाष जमी तार 85% जमी तार रेनफॉल और टेम्परेचर कंडीशन एडिक्वेट पर्याप्त अच्छी उपयुक्त अच्छी फर ग्रोइंग क्रॉप्स जो प्रकार क्रप कर ये 85% लगे रेनफॉल सफिशिएंट जो जहाँ अच्छी जी रेनफॉल चाष होगा कथा चलो आमर टेम्परेचर उपयुक्त अच्छी तेणु फल फल ओडिशा रे इंडिया रे बहुत सुविधा अच्छी तेणु ए नंबर ऑफ रिस्ट्रेंट ऑफ दिस इकोलॉजिकल रिसोर्सेस एक्जिस्ट एंड दे प्रोवाइड द लेवल ऑफ प्रोडक्टिविटी ऑन सस्टेनेबल बेसिस तेणु यहाँ सुपरिचालन करें प्रोडक्टिविटी लेवल टाइम गोटे सस्टेनेबल स्तर को नहीं पार
सबुत गुरुत्वपूर्ण कारक एग्रीकल्चर होची जे डिग्रेडेशन ऑफ लैंड इन इंडिया एग्रीकल्चर सबुत प्रॉब्लम गुरुत्वपूर्ण प्रॉब्लम होची लैंड डिग्रेडेशन लैंड डिग्रेडेशन केमती हुए ना फ्रॉम सॉइल इरोजन हले लैंड डिग्रेडेशन सॉइल कंजर्वेशन कैन स्टिमुलेट एग्रीकल्चर प्रोडक्शन तेणु सॉइल इरोजन को रक्षा करने पहले कौन कर सॉइल कंजर्वेशन कर जमी तेणु सॉइल कंजर्वेशन बर्तमान गोटे सॉइल कंजर्वेशन डिपार्टमेंट कराइार आम अच्छी सॉइल कंजर्वेशन कंजर्वेशन अफिसर अच्छी जा जमी विभिन्न जगह अनुसार कौटी चा करेंगे कौटी वीर भाया देते ये सब कम से सॉइल कंजर्वेशन कौन कौन स्टेप्स निर्देश कौटी जमीर पा बोई फल बोई जा जमी लस होती जाटी लस होती करेंगे ये सब प्लान प्रोग्राम से कृषक अनुजाई देते कि प्राक्टिकाली अनेक लोग जाऊँगी सॉइल कंजर्वेशन विशेष किसी स्टेप नौना तेनाली सॉइल कंजर्वेशन इज इंपोर्टां सो दैट्स व्हाय सॉइल कंजर्वेशन हेल्ले लैंड प्रोडक्टिविटी आम बढ़े पार सॉइल इरोजन को रोकी पारा एवं डिग्रेडेशन ऑफ लैंड को कमे पारा और एग्रीकल्चर प्रोडक्शन बढ़े पार तेनाली सफिशिएंट स्टेप नवा दरकार तेनाली सॉइल इरोजन टा गोटे प्रॉब्लम सल्व कर देन एक्सेस टू लैंड एंड इट्स कंट्रोल एंड मैनेजमेंट बाय द पीपल एक्सेस तो रहा जान लें तापर कंट्रोल केमती हम केमती कंट्रोल हम ना मेजोरीटी ऑफ पीपल इंडिया लिव इन रूरल एंड द मेजोरीटी ऑफ वर्किंग पॉपुलेशन एंगेज इन एग्रीकल्चर भारत अधिकांश लोक कौटे बास करना 70% 69% ऑफ इंडिया टोटल पॉपुलेशन आर लिविंग इन रूरल एरिया ओनली 31% लिविंग इन अर्बन एरिया तेणु जदि 69% लोक बास कर रूरल एरिया are most of the working population engaged in agricultural based economic activities krushi aur krushi bhitika arthanitika karyakala pare lok mane niyojito kahingi ya semane agriculture is the primary sector of our economy agriculture supports the people tenu adhikansha lok agriculture upare depend karchanti tenu tenu ame eya koi pariba sesare एग्रीकल्चर गोटे सिग्निफिकेंट रोल करे गोटे मानते अर्थनीति केवल नुहे लोकर सामाजिक जीवन में गुरुत्वपूर्ण भूमिका कैसे लोक मर्थनीति को स्थिर कर एग्रीकल्चर भूमिका रही है देशर जीडीपी जीडीपी को स्थिर करेंगे आर एक जीडीपी कर दस डोमेस्टिक प्रडक्ट तेणु एग्रीकल्चर प्रडक्शन देशर जीडीपी निर्भर कै तेणु एग्रीकल्चर इज बेसिकली डिपेंडेंट ऑन थ्री फैक्टर तेणु एग्रीकल्चर का क्या निर्भर कै तीन टा फैक्टर उपरे कौन कौन ना लैंड लेबर एंड कैपिटल लैंड दरकार खाली जमी खाली चाष हम कि लेबर दरकार लेबर करा दरकार लेबर दरकार आ कौन ना कैपिटल दरकार क्या एग्रीकल्चर छाचा हमें ना तुम यू हैव टू बाय सीड्स यू हैव टू बाय फर्टिलाइजर्स यू हैव टू बाय पेस्टिसाइड्स यू हैव टू बाय अदर एग्रीकल्चर इक्विपमेंट्स और दीज आर कैपिटल इज ऑल्सो नेसेसरी मे बी लेस अमाउंट बट कैपिटल इज नेसेसरी तीन टा फैक्टर दरकार तेनालीटा फैक्टर उपरे आमे लोक मानकर एक्सेस एवं आउ केमती तक मैनेज करिबा तार उपरे आलोचना करिबा सो एक्सेस एक्सेस कहले आमे कोन बुझु आमे कोचे एक्सेस टू लैंड एंड इट्स कंट्रोल एंड मैनेजमेंट एक्सेस कहले कोन एक्सेस माने पहुंच पहुंच अवेलेबिलिटी एक्सेस माने कैपेसिटी और एबिलिटी टू ऑब्टेन इट पीस ऑफ लैंड और ए पर्टिकुलर रिसोर्सेस जदि आमर एबिलिटी अच्छी बा कैपेसिटी अच्छी गोटे खंडे जमी पाइबा चाष कर गोटे पर्टिकुलर रिसोर्स जमी हो जा एक्सेस करू एक्सेस टू लैंड माने जदि खंडे जमी पाइबार आमर एक्सेस अच्छी पहुँच अच्छे जमी किनि पारिबार आमर दक्षता अच्छी जमी खंडे कौटो चाष कर दक्षता अच्छी तालोले जमी सपोज मोर जमी ना मो पास पैसा अच्छे जमी खंडे किनि पारि तेरे मोर आबिलिटी है मोर आक्सेस लैंड और अदरवाइज अदरवाइज मो जमी मुझे जो कृषक मोर जमी ना मुझे पैसा भी ना तो मुझे कौन करी शेयर क्रॉपिंग करी भाग चाष करी जब भाग चाष मुझे लोक फेथ अच्छे ना ये गोटे भल परिश्रम लोक आपको जमी दबा तो मोर आक्सेस अच्छी किंतु आ जमी जे मुझे चाष करनी अलसुआटा मुझे कही मतलब जमी दिया को लोक मतलब कि तेणु तार आक्सेस ना तेणु दिस आक्सेस मीन सुन मीन दैट देन आक्सेस equitable access to land holding by the people land holding ki access ki kemiti rahibo land holding mane kete jami mo under re rahibo
ମୋର ଧର ମୁଁ ଜଣେ କୃଷକ, ମୋ ଅଣ୍ଡରରେ ଏକର ଜମି ଅଛି, ସୋ ଦ୍ୟାଟ ଇଜ୍ ମାଇ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ହୋଲ୍ଡିଂ। ସୋ ଏଇ ଯୋଉ ଇନଇକ୍ୱିଟେବୁଲ ଆକ୍ସେସ୍ ଟୁ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ହୋଲ୍ଡିଂ ସେଇଟା ଗୋଟେ ଇନଇକ୍ୱିଟେବୁଲ, ଏଇଟା ସମାନ ନୁହେଁ ଭାରତରେ, ଏଇଟା ସମାନ ନୁହେଁ। ଆନସିଏଣ୍ଟ ଟାଇମ୍ରେ କଲ୍ଟିଭେସନ୍ ହାଜ୍ ବିନ୍ ମେନ୍ ଅକୁପେସନ୍ ଅଫ୍ ଦି ପିପୁଲ ଇନ୍ ଇଣ୍ଡିଆ, ବଟ୍ ଦିସ୍ ଇଜ୍ ୱାଇ ଆକ୍ସେସ୍ ଟୁ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ହାଜ୍ ବିନ୍ ଏ ମ୍ୟାଟର ଅଫ୍ ଫର୍ମୋଷ୍ଟ ଇମ୍ପୋର୍ଟାନ୍ସ ଫର୍ ଦି ପିପୁଲ। ଯେହେତୁ ବହୁତ ଲୋକ ଏଗ୍ରିକଲଚର ଡିପେଣ୍ଡ କରୁଛନ୍ତି, ତେଣୁ ଲ୍ୟାଣ୍ଡକୁ ଆକ୍ସେସ୍ ହେଉଛି ଗୋଟେ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ବିଷୟ କଲ୍ଟିଭେଟର୍ସ ପର୍ଟିକୁଲାରଲି, କିନ୍ତୁ ଏଇ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଆକ୍ସେସ୍ଟା ସବୁଆଡ଼େ ସମାନ ନାହିଁ। ଆକ୍ସେସିବୁଲ ଟୁ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଇଜ୍ ନଟ୍ ଅଲୱେଜ୍ ସିମିଲାର। ତାହେଲେ କ'ଣ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହେଉଛି ନା, ହାଇ ଡିଗ୍ରୀ ଅଫ୍ କନ୍ସେଣ୍ଟ୍ରେସନ୍ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ୱିଥ୍ ଅପର୍ ଲେଭେଲ୍ ଅଫ୍ ପିପୁଲ ଇନ୍ ସୋସାଇଟି। ସମାଜର ଉଚ୍ଚ ସ୍ତରରେ ଥିବା ଲୋକମାନଙ୍କ ପାଖରେ ହାଇ କନ୍ସେଣ୍ଟ୍ରେସନ୍ ଅଫ୍ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଅଛି, ବା ଉଚ୍ଚ ଶ୍ରେଣୀ ଲୋକମାନେ ଜମିଦାର ଯେଉଁ ଥିଲେ ବା ଧନୀ ଲୋକ ଯିଏ ସବୁ ଥିଲେ ଆଗରୁ ଜମିଦାର ସବୁ, ତାଙ୍କ ପାଖରେ ଅଧିକ ଜମି ଅଛି, କିନ୍ତୁ ତାଙ୍କ ପାଖରେ ଚାଷ କରିବାର ସୋର୍ସ ନାହିଁ, ବା ସେମାନେ କାହାକୁ ଭାଗ ଦେଇଦେଲେ କ'ଣ କଲେ ଏମିତି କଲେ, ଚାଷ କିଛି ଆଉ ସମୟ ନାହିଁ, ନହେଲେ ପଡ଼ିଆ ପଡ଼ିଲା ପଡ଼ିଲା। ସୋ ଏ ଯେଉଁଟା ହାଇ ଡିଗ୍ରୀ ଅଫ୍ କନ୍ସେଣ୍ଟ୍ରେସନ୍ ସେଇଟାକୁ ଆମେ ଗୋଟେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ଆମର ଏଥିପାଇଁ। ଦେନ୍ ଆନନ୍ଦର ହେଉଛି କ'ଣ ନା, ରିପୋର୍ଟ ଅଫ୍ ଦି ନ୍ୟାସନାଲ୍ ସାମ୍ପଲ ସର୍ଭେ କହୁଛି 1954ରେ ଯେ ହାଉସ୍ ହୋଲ୍ଡସ୍ ଓନିଂ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଅପ୍ ଟୁ 5 acres ଅର୍ 2.2 acres ଇଜ୍ କନ୍ଷ୍ଟିଚ୍ୟୁଟ 74.21% ଅଫ୍ ଦି ଟୋଟାଲ୍ ହାଉସ୍ ହୋଲ୍ଡ। ତାମାନେ 5 acres, 2 to 5 acres ଭିତରେ ଜମି ଥିବା ଭାରତର ପ୍ରାୟ 74% ଲୋକଙ୍କର ତାରି ଭିତରେ ଅଛନ୍ତି। ଦେ ହେଲ୍ ଓନ୍ଲି, କିନ୍ତୁ ଦେ ହୋଲ୍ଡ ଓନ୍ଲି 16-17% ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଏଗ୍ରିକଲଚର ଲ୍ୟାଣ୍ଡ, ଟୋଟାଲ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଏଗ୍ରିକଲଚର ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ମାତ୍ର 17% ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଅଛି। କାରଣ ନା 75% ଲୋକଙ୍କ ପାଖରେ ମାତ୍ର ଏତିକି ଜମି ଅଛି, 16% ଜମି। ଅନ୍ ଦି ଅଦର ହ୍ୟାଣ୍ଡ 25 acres ଥିବା ଲୋକମାନଙ୍କ ପାଖରେ 25 acres ଯୋଉଟାକି ମାନେ 11 hectares ହବ, କନ୍ଷ୍ଟିଚ୍ୟୁଟ 3%। 25 acres ଜମି ଥିବା ଲୋକ ବା 11 hectares ଜମି ଥିବା ଲୋକମାନଙ୍କ ସଂଖ୍ୟା ମାତ୍ର 4%, 3.71% ବା 4%। ତେଣୁ 4% ଲୋକ ଅଛନ୍ତି କିନ୍ତୁ ତାଙ୍କ ପାଖରେ ଅଧିକ ଜମି ଅଛି। ସୋ ଇନ୍ ଆନ୍ ଅନଇକ୍ୱାଲ ସୋସାଇଟି ଆକ୍ସେସ୍ ଟୁ ରିସୋର୍ସ ଅଫ୍ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଇଜ୍ ନଟ୍ ୟୁନିଫର୍ମ, ତେଣୁ ଆକ୍ସେସ୍ ଟୁ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଆମର ଏଠି ୟୁନିଫର୍ମ ଅନଇକ୍ୱାଲ, ତେଣୁ ଏଠି ଏଇଟା ଗୋଟେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ, ଏଇଟା ଆମ ପାଇଁ ଗୋଟେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ଯେଉଁଟାକି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ଅଫ୍ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ହିସାବରେ ଗଣା। ଦେନ୍ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ପଲିସି ଡ୍ୟୁରିଂ ବ୍ରିଟିଶ ରୁଲ୍, ଆଉ ଗୋଟେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ହେଉଛି କ'ଣ ନା, ବ୍ରିଟିଶ ରୁଲ୍ ସମୟରେ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ପଲିସି ଜମି ନୀତି କ'ଣ, ସେଠି ବ୍ରିଟିଶ ପଲିସି ସମୟରେ ଜମି ନୀତି ନା, ଦିସ୍ ପଲିସି ଆଲାଉଡ୍ ଏଗ୍ରିକଲଚରିଷ୍ଟ ସମ୍ ଫ୍ରିଡମ୍ ଟୁ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ଆଣ୍ଡ ମ୍ୟାନେଜ୍ ଦେୟାର ହୋଲ୍ଡିଂସ। ବ୍ରିଟିଶର ମାନେ ଯେତେବେଳେ ଇଣ୍ଡିଆକୁ ଆସିଲେ, ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ପଲିସି ୱାଜ୍ ଗିଅର୍ଡ ଆଇଦର ଟୁ ମେଣ୍ଟେନ୍ ଅର୍ ଏକ୍ସପାଣ୍ଡ ଏଗ୍ରିକଲଚର ପ୍ରଡକ୍ସନ୍ ଟୁ ଗେନ୍ ପଲିଟିକାଲ ପାୱାର। ତେଣୁ ଏଇଟା ଫଳରେ କ'ଣ ହେଉଥିଲା, ଏଗ୍ରିକଲଚରିଷ୍ଟ ସମ୍ ଫ୍ରିଡମ୍ ଥିଲା ବା କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ଥିଲା। ଡ୍ୟୁରିଂ ବ୍ରିଟିଶ ରୁଲ୍ ଦ ପ୍ରିଭେଲିଂ ଆଣ୍ଡ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଟେନ୍ ୱାର୍ ୱେର୍ ଟ୍ରାନ୍ସଫର୍ ଟୁ ସିକ୍ୟୁର ଦ ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ ରେଭିନ୍ୟୁ ଫ୍ରମ୍ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ। ତାପରେ ବ୍ରିଟିଶର ମାନେ ଆସିଗଲା ପରେ ସେ କହିଲେ ଆମେ କେମିତି ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ ରେଭିନ୍ୟୁ ପାଇବୁ, ଟ୍ୟାକ୍ସ କେମିତି ପାଇବୁ, ତେଣୁ ସେମାନେ କ'ଣ କଲେ, ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଫାର୍ମକୁ ଚେଞ୍ଜ କଲେ। କ'ଣ ଚେଞ୍ଜ କଲେ, ଲୋକମାନଙ୍କୁ ଜମି ନେଇକି ଜମିଦାରଙ୍କ ହାତରେ ଦେଇଦେଲେ। ସେ କହିଲେ ଆମେ କାହିଁ ଲୋକଙ୍କ ପାଖକୁ ଯିବୁ, ଟ୍ୟାକ୍ସ ଆଦାୟ କରିବୁ, ନାନା ସମସ୍ୟାର ସମାଧାନ ସମ୍ମୁଖୀନ ହେବ, ଲୋକମାନେ ଡିଫଲ୍ଟ କରିବେ, ତେଣୁ ଆମେ ଗୋଟେ ଜମିଦାର ସବୁ କରିଦେଲେ, ତାଙ୍କୁ ସବୁ ରେଭିନ୍ୟୁ କଲେକ୍ସନ୍ ଦାୟିତ୍ୱ ଦେଇଦେଲେ। ତେଣୁ ସେମାନେ ଲୋକମାନଙ୍କୁ ଅଧିକ ରେଭିନ୍ୟୁ ଆଦାୟ କଲେ, ତେଣୁ ଲୋକମାନଙ୍କର ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ପ୍ୟାଟର୍ନ କ'ଣ ବଦଳିଗଲା, ଲୋକମାନଙ୍କର ଲ୍ୟାଣ୍ଡକୁ ଆକ୍ସେସ୍ କମିଗଲା। ଯଦି ସେମାନେ ଚାଷ ଋଣ କରି ନ ଦେଇପାରିଲେ ଜମି କର, ତାହେଲେ ତାକୁ କନଫିସ୍କେଟ୍ କରିଗଲା, କିଏ ଜମିଦାର ନେଇଗଲା ଜମି, ତେଣୁ ତାର ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଆକ୍ସେସ୍ ଟୁ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ କମି କମିକା ଗଲା, ଏବଂ ଜମି ଅଧିକ, କାହିଁକିନା ଜମିଦାର ଜଣେ ଏତେ ଜମି ଯିଏ ରହିଲା ସେ ଚାଷ କରିପାରିବନି, ତେଣୁ ଜମି ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ପରେ ପରିଣତ ହେଲା। ତ ଦିସ୍ କ୍ରିଏଟେଡ୍ କଣ୍ଡିସନ୍ ଅଫ୍ ପାୱାରାଇଜେସନ୍ ଏବଂ କଲ୍ଟିଭେଟର, ଫଳରେ କ'ଣ ହେଲା ନା, ଅଧିକ କୃଷକ ମାନେ ସବୁ ଗରିବ ହୋଇଗଲେ ବା କେଉଁମାନେ ସୁଇସାଇଡ୍ ସବୁ କଲେ, ଲିଡିଂ ଟୁ ରିକରିଂ ଫେମିନ୍, ଏବଂ ଚାଷ ଜମି ବି ଚାଷ ନହିବାରୁ ଦୁର୍ଭିକ୍ଷ ଦେଖାଗଲା। ଆକ୍ସେସ୍ ରହିଲାନି ଯେଉଁମାନେ ଚାଷ କରିଥାନ୍ତେ, ଜମି ପ୍ରଡକ୍ସନ୍ କରିଥାନ୍ତେ, କିନ୍ତୁ ତାଙ୍କ ପାଖରେ ଜମି ରହିଲା, ପଡ଼ିଆ ରହିଲା, ତେଣୁ ଫାମିନ୍ ଦେଖାଗଲା। ତେଣୁ ଟ୍ରାଡିସନାଲ ସିଷ୍ଟମ୍ ଅଫ୍ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ଆଣ୍ଡ ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ୱାର୍ ଆଲାଉଡ୍ ଟୁ କ୍ରମ୍ବଲ୍ ଡାଉନ୍, ଯେଉଁ ପାରମ୍ପରିକ ଜମିର ମାଲିକାନା ଆମର ଥିଲା, ଲୋକମାନେ ଚାଷ କରୁଥିଲେ ଏବଂ ଗୋଟେ ସଷ୍ଟେନ୍ ଏଗ୍ରିକଲଚର ଥିଲା, ସେଇଟା ଭୁଶୁଡ଼ି ପଡ଼ିଲା। ତେଣୁ ପ୍ରାୟର ଟୁ ଇଣ୍ଡିପେଣ୍ଡେନ୍ସ ଗୋଟେ ଷ୍ଟ୍ରଙ୍ଗ
पब्लिक ओपिनियन हैज बीन फॉर्म्ड अगेंस्ट द रोल ऑफ फ्यूडल लैंडलॉर्ड्स ए जो जमींदार माने बस सामंत बा जो रहिले बा जमींदार माने जो रहिले तांका विरुद्ध रे गोटे स्वर उत्तर तेन तांकर जो एक्सप्लोटेशन आउ पापराइजेशन ऑफ द एग्रीकल्चरिस्ट ता भीतर गोटे माने प्रॉब्लम हैला एवं सेटा गोटे नुआ रो रिवोल्यूशन पाकरे हैला तेनु क्लास ऑफ बिग लैंड ओनिंग इंटरमीडियरीज वेयर वेस्टिंग अवे द कंट्रीज एग्रेरियन वर्ल्ड बाय द डायरेक्शन इनटू द अनप्रोडक्टिव चैनल तेणु से कौन है ना गोटे मिडिल मैन जगह आज पहुंचे जो कौन गुमास्ता ना मिडिल मैन से किसी परिमाण में डिस्टर्ब कले जो एग्रीकल्चर प्रोसेस को देन पीपल आउ गोटे जिन से लिमिटेड आक्सेस टू कमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेस रूराल पुअर गाँव में जो गरीब लोक मैंने रे दुर्बल चाषी मैंने रे आक्सेस टू कमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेस सीपीआर जो कहते साधारण संपत्ति जो साधारण संपत्ति आक्सेस कम थी जस्ता कौन सब सीपीआर का सीपीआर भितर किए सब आसो कमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेस ना पास्चर लैंड कम्युनिटी फॉरेस्ट वेस्ट लैंड पोखरी नदी रिवर बैंक एगुड़ा करे सब आक्सेस जमीदार मैंने बड़ बड़ लोक मैंने सब गाड़ी बसते तेणु से कमन लैंड आर अल्सो वाइटल इम्पोर्टेंस फॉर इनकम कहना किसी लोक यूज करके इनकम करते तर फॉरेस्टा फॉरेस्ट जदि कमन लोक यूज करेंगे सी किसी तरह जीविका काठ आणी बिकुदाला फल कर संग्रह कर बिकुदाला रिवर बैंक कौन गोटे बिकुदाला रिवर बैंक रिवर बैंक किसी रमी चाष कर बिकुदाला तार गोटे इकोनोमिक सोर्स था पास्चर लैंड गोर चला इकोनोमी तार आय कर जेतु कमन प्रॉपर्टी इश्यूज आक्सेस न रहा से नाना समस्या सम्मुखीन है देन लीगल मेजर्स फॉर लैंड रिफॉर्म मैंने लैंड रिफॉर्म पर कौन कौन सब लीगल आईनगत पदक्षेप निगला ये जो लैंड सब ये प्रकार जो त्रुटि रही अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन असमान बंटन रही लैंड नीति रे तेनाली चेंज करने गोटे केतक लीगल मेजर सब निगला सो जो लेजिस्लेटिव केतक विधायक विधेयक पास है 1950 रु 60 दशक 70 दशक भितर एवं से विधेयक गुड़िक भितर कौन कौन स्टेप नेले आम इम्प्रूव कर लैंड को आक्सेस तेनाली लैंड मेजर फॉर लैंड रिफॉर्म लीगल मेजर भूमि भू संस्कार आईनगत पदक्षेप इम्प्लिकेशंस फॉर कल्टिवेटर्स एंड इफेक्टिव यूज ऑफ लैंड तार द्वारा कल्टिवेटर मान कौन इम्प्लिकेशन कौन प्रभाव रहा प्रथम स्टेप हूँ अबोलिशन ऑफ इंटरमीडियरी टेन्योर्स जो इंटरमीडियरी जो मैंने मध्यस्थ टेन्योर चाषी मैंने सब रे अबोलिशन कर प्रथम पदक रहा ना सेकेंड रहा कौन ना सिक्यूरीटी ऑफ द टेनेंसी राइट्स जो टेनेंसी कहले चाषर जो अधिकार जमी उपर चाष मुशी मुष करुच्ची तेणु जमी उपर मोर अधिकार ये जो टेनेंसी राइट ताकु सिक्योर करवा निरापत्ता प्रदान करवा यहाँ थी लैंड संस्कार जमीर प्रथम लक्ष्य मेजर टा रही गले लैंड रिफॉर्म है लीगल मेजर टा लैंड रिफॉर्म सहज हम थर्ड हूँ फिक्सेशन ऑफ सीलिंग और लैंड होल्डिंग्स सीलिंग गोटे सीमा स्थिर करवा जड़े केते जमी रखिपार जड़े घर घर जमी के रखिपार चाष जमी के तार गोटा सिलिंग मझे इंदिरा गांधी से 1956 रु 60 भितर से गोटा सिलिंग लागू करती लैंड सिलिंग से एग्रीकल्चर लैंड सिलिंग कहीं लोक मैंने सब कूले पुले जमी रखुले जमी चाष हो पड़ा पड़िया पड़ता फल से बुझी से लैंड सिलिंग कले जड़े लोक दिन में एत अधिक जमी रही पार ना जदि कार रही थोड़ा राजप्त करा एक्से जमी थे जो मैंने चाष करू ना कल चाष करने लेबी धान आदाय कर गवर्नमेंट कौन करता जार एत जमी अच्छी तरह गोटे लेबी धान टैक्स भाया गोटे जमी इनकम टैक्स बर्तमान दूसरी से आय एत ना एग्रीकल्चर चाष धान अमल होता तेणु गवर्नमेंट गोटा भी आदाय करता लेबी धान से नहीं कि गरीब लोक मान बांटुला मैंने रखी तेणु तर थर्ड स्टेप हूँ फोर्थ हूँ कंसल्टेसन अफ होल्डिंग कंसल्टेसन अफ होल्डिंग कंसल्टेसन कहले जमी गुड़ाक जो आम सब थाए स्कैटर्ड हो थाए छोट छोट जमी गोटे जगार जनकर गोटे डिसमिल अच्छी से किसी प्रडक्शन कर ट्रैक्टर जापरि ये करेंगे पड़े पड़ा पड़िया पड़ा ये गोटे फैक्टर तेनाली कंसल्टेसन हवा फल कौन है ना
जमी गुड़ाक लोक जन लोकर जो विक्षिप्त भाव में गोटे एकर जमी तो गोटे जगह दीटा जगह सुइटेबिलिटी अनुसार दिखाई से कंसल्टेसन अफ प्रोजेक्ट यहाँ हेल्ले लैंड रिफॉर्म टा लैंड रिफॉर्म यहाँ गोटे लीगल पदक्षेप तेनालीब गुड़ाकदी निगला ताहले आमको सुविधा हम लीगल मेजर रिफॉर्म देन गोटे लैंड रिफॉर्म एडमिट करने गोटे टास्क फोर्स रिपोर्ट देला प्लानिंग कमिशन को जोटा कि 1933 नेशनल कमिशन ऑन एग्रीकल्चर द्वारा गोटे रिपोर्ट प्रदान करा गोटे आइडेंटिफाई कला मेन कॉज ऑफ इनइफेक्टिव लेजिस्लेशन ये लैंड रिफॉर्म विधेयक अफलप्रदता विफलता हाँपी कौन सब दायी तापाई से गोटा देखा एक लैक ऑफ पॉलिटिकल विल लैंड रिफॉर्म को कार्यकारी कर राजनीतिक इच्छा शक्ति अभाव एक्सक्लूसिव डिपेंडेंस ऑन लेजिस्लेशन एज इंस्ट्रूमेंट ऑफ एग्रारियन रिफॉर्म तेणु एग्रारियन कृषि भित्तिक रिफॉर्म पर आईन उपर संपूर्ण निर्भर कले हमें एक्सक्लूसिव डिपेंड कले आम सिचुएशन देखी मैंने गोटे गोटे एरिया सिचुएशन भिन्न तेणु से सिचुएशन देखी आम लीगल केमी आईन को व्यवस्था करता न कर इम्प्लीमेंटर मैंने केवल आईन की माड़ बसी धरने जोटा कि प्राक्टिकली लैंड रिफॉर्म टाइम भल सक्सेसफुल होगा ना देन रेस्पन्सिबिलिटी ऑफ लैंड रिफॉर्म पुट ऑन सर्टेन एडमिनिस्ट्रेटिव एजेंसीज लैंड रिफॉर्म टाक खाली केवल अफिसर उपर न जोटा कि सफल है लोक नहीं था क्या चाषे जमी सांगे इनवल्व हो लोक मैंने लोक मेन्टीमेंट को न बुझी खाली एडमिनिस्ट्रेटिव एंगल से सफल है ना तेनाली प्रेसन आडमिटा देन यूज अफ लज एंड इम्प्लीमेंटेसन प्रोसीजर इन दर ओन आडभांटेज बै पावरफुल लैंड ओनर तेणु जो मैंने क्षमताशाली धनी भूमि मालिक मैंने से कौन कले क्षमता प्रयोग कर अफिसर मान कौन प्रकार प्रेसर पक चाप पक फेवर में सब जमी लैंड कनसल्टेसन लैंड फेवर को नहींगले जोटा कि गोटे बड़ा प्रोब्लम है देन कनसल्टेसन अफ होल्डिंग सक्सेसिव फाइबर प्लांट्स रिकग्नाइज द वैल्यू अफ दि कनसल्टेसन अफ होल्डिंग फर इनक्रीजिंग प्रडक्टिविटी तेनालीरें फाइबर प्लांट हो समस्ते कहले कृषि उत्पादन बहुत कहती गोटे समय बचला भारत बहुत प्रबल खाद्य अभाव देखाला एवं छोट बेले सब आमेरिका गहम जो गुड़ा फोपाड़ दिए समुद्र खंडी गहम से गुड़ाक आनी आम पिला स्कूल खेल जाएगा खंडी गहम एवं मका चूना जाऊ एगुड़ाक सब स्कूल पे खाइले लोक मैंने खाया कौन करते कंडीशन तेणु जमी पर्याप्त अच्छी प्रथम प्लान आम कृषि उपर गुरुत्व देला कि सत्वे लोक खाया पाइले तेणु लोक बाध्य कौन कले ना से जो आम स्वामीनाथन एम एस स्वामीनाथन अंडर गोटे कमिशन आपन कला जोटा कि से कहे ग्रीन रिवल्यूशन सबुज विप्लव पर गुरुत्व देले से ही समय प्रत्येक प्लान प्रायत कंसल्टेसन से देखा गला सब प्रडक्शन एग्रिकलचर प्रडक्शन अभाव गोटे कारण हूँ फ्रागमेंटेसन अफ लैंड तेणु कनसल्टेसन हेले गोटे जगार अधिक किसी चाष करहब लोक मैंने गोटे धरतु गोटे लोक कर चाष धान चाष सी गोटे डिसिप्ल जमी थे कौन से कर चाष हो पारे हिरोरे हिरोरे मत बहुत जमी जाऊँगी ये फ्रागमेंट हम तादी हिरोरे देखा हिरोरे एकर एकर जमी पल केवल हिड़ बारे में तेनाली कनसल्टेसन हम हिड़ गुड़ा कमी अजथा हिड़ गुड़ा जो अनप्रडक्टिव लैंड रूज होती कनसल्टेसन प्राय गुरुत्व दे फ्रागमेंटेसन प्रड्यूसेस द फलोईंग डिसएडवांटेजेस तेणु कहीं दे स्मल सैज होल्डिंग इज अन इकोनोमिकल टू कल्टिवेट फ्रागमेंटेड आम सब गोटे धर जन गोटे एकर जमी अच्छी तार पांच पुह पांच भाग जन गोटे पांच गुट तीन गुण पड़ा सी तरह पोट पेट पशी हमें से सब सुरट पलैब से जमी से पड़ा चाष पड़े नहीं पड़ा तेना प्रडक्शन कमला तेना फ्रागमेंटेसन टा गोटे हूँ अन इकोनोमिकल टू कल्टिवेट वेस्टेज अफ रिसोर्सेस अफ मनी टाइम एंड क्यारिंग आउट डिफरेन्ट अपरेसन एग्रिकलचर अपरेसन तेणु समय नष्ट टा भी नष्ट एवं ताकू क्यारि आउट कर प्रोब्लेम हम छोटिया जगह को चाष के बल जीव पावर केमीपर तेना सुपरविजन अफ फार्म अपरेसन इज नट इजी गोटे जगह जमी थी जन लोक गला देखे दसटा जगह जमी से कितने जगह बुल बेले बेले गोरु खाई खाई ना संडा बुझी खाई खाई तेनालीर लस हम गोटे जगह जमी हेल्ला से कंट्राक्ट रहा आसा नजर पकड़ा आउ पांच गुट जीवा पड़ना कम टाइम देन एक्सपेंडिचर ऑन इरिगेशन ड्रेनेज एंड फार्मिंग पांच आड़े जमी हेले जमी चाष पानी पानी दबा ये सब प्रोब्लेम हम तेना क्रप सीजन में आक्सेस टू डिफरेंट प्लस डिफिकल्ट क्रप अमल बेले भी आक्सेस हमें से विभिन्न अंचल
ଧରନ୍ତୁ ଗୋଟେ ଜମି ମଝିରେ ଅଛି ତା ଦର୍ଶନ ଯାକ କେହି ଲୋକ କାଟୁନ ତା ଜମି କାଟିଗଲାଣି ଯିବ କେମିତି ଏଇଟା ବି ଗୋଟେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ତେଣୁ ଏଇସବୁ ପ୍ରୋବ୍ଲେମକୁ ରେକଗ୍ନାଇଜ ଏଇ ପ୍ରୋବ୍ଲେମକୁ ଆରାଇଜ କରି ଫ୍ରାଗମେଣ୍ଟେସନ ଅଫ୍ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଇଟ୍ସ କନସଲଟେସନ ୱାଜ୍ ସଟ୍ ଫର୍ ବାଇ ଦି ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ପ୍ରୋଭିନ୍ସେସ ଅଣ୍ଡର ଟୁ କେ ତେଣୁ ଏହାକୁ କନସିଡର କରି ସେମାନେ କନସଲଟେସନ ଅଫ୍ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଉପରେ ଗୁରୁତ୍ୱ ଦେବେ ଦେନ୍ ରାଇଜ୍ ଅଫ୍ ଏଗ୍ରିକଲଚରାଲ ଲେବର ଆଣ୍ଡ ଅଦର କନ୍ସିକ୍ୱେନ୍ସ ଅଫ୍ ଦି ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ରିଫର୍ମ ଏଗ୍ରିକଲଚର ଲେବର ଭାରତରେ ଏଗ୍ରିକଲଚର ଯେହେତୁ ଗୋଟେ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ଜିନିଷ ତେଣୁ ଏଗ୍ରିକଲଚରରେ ଅନେକ ଲୋକ କାମ କରୁଥିଲେ ଆଜ୍ ଲେବର ତେଣୁ ତାଙ୍କର ରାଇଜ୍ଟା କେମିତି ହେଲା ୱେଲବିଂ ଅଫ୍ କଲ୍ଟିଭେଟର୍ସ ସ୍ମଲ୍ ସାଇଜ୍ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ହୋଲ୍ଡିଂସ ଇଜ୍ ନେସେସରି ଆମର ଯୋଉ ସ୍ମଲ୍ ସାଇଜ୍ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ହୋଲ୍ଡର ସବୁ ରହିଲେ ତାଙ୍କର କେମିତି ମଙ୍ଗଳ ହବ ତା ଉପରେ କେହି ଯୁକ୍ତି ଦେଇନାହାନ୍ତି ଦେୟାର ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ସ ହାଭ୍ ନଟ୍ ବିନ୍ ସଲ୍ଭ ତାଙ୍କର ପ୍ରୋବ୍ଲେମଟା ଡେସ୍ପାଇଟ୍ ସେଭରାଲ୍ ଲେଜିସ୍ଲେସନ୍ ଅନ୍ ଏଗ୍ରିକଲଚରାଲ ଆଣ୍ଡ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ରିଫର୍ମ କୃଷି ସଂସ୍କାର ଭୂ ସଂସ୍କାର ଉପରେ ଯେତେ ପଦକ୍ଷେପ ନିଆଯାଇଛି ତାଙ୍କ ଉପରେ କେହି ଦୃଷ୍ଟି ଦେଇନାହାନ୍ତି ତେଣୁ ଗ୍ରୀନ୍ ରିଭଲ୍ୟୁସନ୍ ହେଲା କିନ୍ତୁ କିନ୍ତୁ ସେମାନଙ୍କର ତାଦ୍ୱାରା କିଛି ବିଶେଷ ଲାଭ ହେଲା ନାହିଁ କନ୍ସିକ୍ୱେଣ୍ଟଲି ରାପିଡ୍ ଗ୍ରୋଥ ଅଫ୍ କ୍ଲାସ୍ ମୋନର ଏଗ୍ରିକଲଚର ତେଣୁ ସେମାନେ କ'ଣ ହେଲେ ନା ସେମାନେ ସବୁ ଏଗ୍ରିକଲଚର ଲେବର ରହିଗଲେ ସେମାନେ ଛୋଟ ଛୋଟ ଜମି ରଖିଥିଲେ ତାଙ୍କର ଆଉ ସେ ଏଗ୍ରିକଲଚର ଠିକ୍ ସେ କରିପାରିଲେନି ବରଂ ସେମାନେ ଯାଇ ଅନ୍ୟ ଜମିରେ ଏଗ୍ରିକଲଚର ଲେବର କାମ କଲେ ତେଣୁ ଏଇଟା ହେବା ଫଳରେ ଡିସଇଣ୍ଟିଗ୍ରେସନ ଅଫ୍ ରୁରାଲ ଇକୋନୋମି ହେଲା ଏବଂ ମାର୍ଜିନାଲ ଫାର୍ମର୍ସ ଆଣ୍ଡ ଡେଷ୍ଟିଚ୍ୟୁଟ୍ ଆର୍ସନ୍ ହାଭ୍ ବିନ୍ ଫୋର୍ସ ଟୁ ବିକେମ୍ ତେଣୁ ଯେଉଁମାନେ କମ୍ ଜମି ଯାହାର ରହିଛି ଏବଂ ଆଉ ଯେଉଁମାନେ ଆର୍ଟିସାନ୍ ଭିଲେଜ୍ ଆର୍ଟିସାନ୍ ସବୁ ଥିଲେ ଛୋଟ ଛୋଟ ତିଆରି କରୁଥିଲେ ସବୁ ଇଏ ଆର୍ଟିସାନ୍ ମାନେ ସେମାନେ ସବୁ କନ୍ଭର୍ଟ ହେଇଗଲେ ଏଗ୍ରିକଲଚରାଲ ଲେବର ଫଳରେ ଏଗ୍ରିକଲଚର ଲେବରର ଗୋଟେ ରାଇଜ୍ ହେଲା ଭାରତରେ ଏଗ୍ରିକଲଚର ଲେବର ଗୋଟେ ଗୋଷ୍ଠୀ କରାହେଲା ସେମାନଙ୍କର ଉତ୍ପାଦନ ତେଣୁ ରୁରାଲ ଇକୋନୋମିରେ ବା ଗ୍ରାମ୍ୟ ଅର୍ଥନୀତିରେ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଇଜ୍ ଦ ପ୍ରାଇମ୍ ମିନ୍ସ ଅଫ୍ ପ୍ରଡକ୍ସନ୍ ଏବଂ ଇଟ୍ ସପୋର୍ଟ ଇଟ୍ସ ଓନର୍ ଦି ସର୍ଭାଣ୍ଟ ଭିଲେଜ୍ ଆର୍ଟିସାନ୍ ଆଣ୍ଡ ଦି ଲେବର ଏବଂ ମର୍ଚାଣ୍ଟ ଏଗ୍ରିକଲଚରଟା ଗୋଟେ ବେସିକ୍ ରିସୋର୍ସ ଭାବେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସପୋର୍ଟ କରେ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଓନରକୁ ସପୋର୍ଟ କରିବ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଲେବରକୁ ସପୋର୍ଟ କରିବ ଓନର ସର୍ଭାଣ୍ଟକୁ ସପୋର୍ଟ କରିବ ତାର ମର୍ଚାଣ୍ଟକୁ ଯୋଉ ମର୍ଚାଣ୍ଟ ତାକୁ ନେଇ ବିଶ୍ୱାସ କରେ ତାକୁ ସପୋର୍ଟ କରିବ ଏବଂ ଭିଲେଜ୍ ଆର୍ଟିସାନ୍ ସପୋର୍ଟ କରିବ ତେଣୁ ଏତେ ଗୁଡ଼ାକୁ ଯେହେତୁ ସପୋର୍ଟ କରୁଛି ତେଣୁ ତାର ଗୋଟେ ଇମ୍ପୋର୍ଟାନ୍ସ ଅଛି ତେଣୁ ହ୍ୱେନ୍ ଦ ସାଇକେଲ ଅଫ୍ ଏଗ୍ରିକଲଚର ଇଜ୍ ଡିଷ୍ଟର୍ବ ତେଣୁ ଯେତେବେଳେ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ରିଫର୍ମ ହେଇକରି ଏମିତି ଡିଷ୍ଟର୍ବ ହେଲା ଯେ ଆମର ଏଗ୍ରିକଲଚର ରିଫର୍ମଟା ଠିକ୍ ସେ କାର୍ଯ୍ୟକାରୀ ହେଲାନି ସାଇକେଲ ଅଫ୍ ଏଗ୍ରିକଲଚର ଇଜ୍ ଗଟ୍ ଡିଷ୍ଟର୍ବ ଆଟ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ମୋମେଣ୍ଟ ଦିଜ୍ ଆକ୍ଟିଭିଟିଜ୍ ଡିସ୍ରପ୍ଟେଡ୍ ଦ ଲାଇଭଲିହୁଡ୍ ଅଫ୍ ଅଲ୍ ଦ ଲ୍ୟାଣ୍ଡଲେସ୍ ଇନ୍ ନର୍ଜର୍ ତେଣୁ ଯେତେ ସବୁ ଭୂମିହୀନ ଥିଲେ ତାଙ୍କ ଲାଇଫ୍ ଟା ଏଣ୍ଡେଞ୍ଜର୍ ହେଇଗଲା ବିପଦପୂର୍ଣ୍ଣ ହେଇଗଲା ତେଣୁ ଦୋ ଯୁ ଡୁ ନଟ୍ ଓନ୍ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ବଟ୍ ଆନଦର ଫିଚର ଅଫ୍ ୱେଜ୍ ଅଫ୍ ଏଗ୍ରିକଲଚର ଲେବର ଇଜ୍ ଦ ମେଲ୍ ଫିମେଲ୍ ଡିଫରେନ୍ସିଆଲ୍ ଆମର ଯୋଉ ଏଇ ଯୋଉ ଲେବର କ୍ଲାସର ଗ୍ରୋଥ ହେଲା ତା ଦେହରେ ଆଉ ଗୋଟେ ଡିଫରେନ୍ସ ରହିଲା କ'ଣ ନା ମେଲ୍ ଫିମେଲ୍ ଡିଫରେନ୍ସିଆଲ୍ ମାନେ ମେଲ୍ ମାନେ ମେଲ୍ ଲେବର ମାନେ ଅଧିକ ମଜୁରି ପାଇଲେ ଏବଂ ଫିମେଲ୍ ଲେବର ମାନେ କମ୍ ପଇସା ପାଇଲେ ସେଇଟା ଗୋଟେ ଡିଫରେନ୍ସିଆଲ୍ ଗୋଟେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ଥିଲା ରାଇଜ୍ ଅଫ୍ ଲେବର ଦେନ୍ ତାପରେ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଆଣ୍ଡ ଅର୍ବାନ୍ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ଇନ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଯେ ଖାଲି ଭିଲେଜ୍ ଏରିଆରେ ଦରକାର ବା ଏଗ୍ରିକଲଚର ପାଇଁ ଦରକାର ତା ନୁହେଁ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ଅର୍ବାନ ଏରିଆର ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ପାଇଁ ମଧ୍ୟ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଦରକାର ତେଣୁ ଅର୍ବାନ ସେକ୍ଟର ଯେହେତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ବୃଦ୍ଧି ପାଉଛି ଇନ୍ ଇଣ୍ଡିଆରେ ଏବଂ 31% ଲୋକ ସେଠି ବାସ କଲେଣି ତେଣୁ ଆମକୁ ୱି ଆର୍ ବାଉଣ୍ଡ ଅର୍ ଫୋର୍ସ ଟୁ ଲୁକ୍ ଆଟ୍ ଦି ଅର୍ବାନ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ଅର୍ବାନ ଟେଣ୍ଡେନ୍ସିଜ୍ ଟୁ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଗ୍ରାବିଂ ଏନକ୍ରୋଚମେଣ୍ଟ ଅନଅଥରାଇଜ୍ ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର୍ସ ବୋଥ୍ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଆଣ୍ଡ ନନ୍ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଆଣ୍ଡ ସ୍ଲମ୍ ଡୁଏଲିଂସ ଆଜ୍ ୱେଲ୍ ଆଜ୍ କ୍ୟାସ୍ ଏ ସବୁଗୁଡ଼ାକ ଆମକୁ ଦୃଷ୍ଟି ଦେବାକୁ ପଡ଼ିବ ଦେନ୍ ଓନ୍ଲି ଆମେ ଅର୍ବାନ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ ଠିକ୍ ସେ କରିପାରିବା ତେଣୁ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ୟୁଜ୍ ଇନ୍ ଆନ୍ ଅର୍ବାନ ଏରିଆ ଇଣ୍ଡିକେଟ୍ ଦ ସ୍ପାଟିଆଲ୍ ଡାଇମେନ୍ସନ୍ ଅଫ୍ ଅର୍ବାନାଇଜେସନ୍ ଏବଂ ହ୍ୟୁମାନ ୟୁଜ୍ ଅଫ୍ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଅର୍ ହ୍ୟୁମାନ ଆକ୍ଟିଭିଟିଜ୍ ଅନ୍ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଇଜ୍ ଏ ଟାଉନ୍ ଅର୍ ସିଟି ଆର୍ କ୍ୟାରେକ୍ଟର ବାଇ କମ୍ପ୍ଲେକ୍ସିଟି ଅଫ୍ ସୋସିଓ ଇକୋନୋମିକ ନିଡ୍ସ ଅଫ୍ ଅର୍ବାନ ଡୁଏଲର୍ ଅର୍ବାନ ଡୁଏଲର୍ ମାନଙ୍କର ବା ସହର ମାନଙ୍କର ଅନେକ ଗୁଡ଼ିଏ ଆବଶ୍ୟକତା ଅଛି
ল্যান্ড আবশ্যকতা আছে। তেণু মোস্ট অর্বান এরিয়াজ রিফ্লেক্ট এ প্যাটার্ন অফ ল্যান্ড ইউজ মার্কড বাই এরিয়া পাস্ট হিস্ট্রি। সেমানে সেই এরিয়াটা গ্রোথ করুছি, তেণু অর্বান জমিটা যেহেতু তার মূল্য বড়ুছি, তেণু অর্বান ধনী লোকমানে সবু অর্বান জমিকে মাড়ি বসিয়া পাই গ্রাব করিয়া পাই বিভিন্ন ইয়ে করছেন। তেণু অর্বান এরিয়া যে লার্জ চঙ্ক অফ বেটার কোয়ালিটি ল্যান্ড ইজ অকুপাইড বাই দি গভর্নমেন্ট, সেন্ট্রাল গভর্নমেন্ট অর স্টেট গভর্নমেন্ট অর বাই ডিফারেন্ট ডিপার্টমেন্টস। The fast developing center of commerce and trade, industrial manufacturing are take up in the remaining land. Jura mane urban ra jo pramukh jinsa commerce industrial manufacturing egura sabu enter hobo. Then urban population on the other hand is fast growing, very badchi bahut durta badre residential building darkar, amenities darkar. Then kon auchi shanti town multiple into accommodate poor. Then jo land ra abhav phare ए पुअर मान को अकोमोडेट कर गए गोटे प्रॉब्लम हो थरे कोन होची ना सेटी स्लम रो विकास होची थरे स्लम रो विकास होची सेटा गोटे नाना प्रॉब्लम भी फोन से करती तनो तनो गवर्नमेंट कोन करबो गोटे अर्बन सीलिंग पाई मध्ये गोटे लैंड आनी बा दरकार जेंती एग्रीकल्चर सीलिंग पाई दरकार से अर्बन अर्बन सीलिंग लैंड सीलिंग जने अर्बन अंचल रे एतेक अधिकार आनो रख परबो नाही तेनो आमे विभिन्न सिटी पाई विभिन्न प्रकार लैंड सीलिंग धार्य करा जीवो तनो हमरो गोटे अर्बान सिलिंग एंड रेगुलेशन आक्ट 1976 रे पास होता जो 1976 रे गोटे आसला अर्बान सिलिंग एंड रेगुलेशन आक्ट तेणु आम से विभिन्न टाउन पाई टाउन गुड़ाक विभिन्न कैटेगोरइजेशन कल गोटे टाउन गुड़ाक आम साधारण चारिटा कैटेगोरी रे विभक्त करा जोटा ये गुड़ाक से चारिटा जो डिवाइड करागला टाउन गुड़ी সেই টাউন গুড়াকরে সমস্ত এই ল লাগু করে তেমন সেটা লাগু করা দ্বারা ল্যান্ড ম্যানেজমেন্টটা টাউন টিকে বেটার হব। দেন পিপুলস পার্টিসিপেশন দ্য কন্ট্রোল অ্যান্ড ম্যানেজমেন্ট ল্যান্ড ইন রুরাল অ্যান্ড অর্বান এরিয়াজ, তেমন ল্যান্ড তো ম্যানেজমেন্ট হব, তেমন ল্যান্ড কন্ট্রোল এবং ম্যানেজমেন্টটা কেমতি হব না বাই দি পার্টিসিপেশন অফ দি পিপল, লোকমানকর পার্টিসিপেশন মাধ্যমে। তেমন লোকমানে কেমতি পার্টিসিপেট করিবে না উভত লোক মানক পার্টিসিপেশন বিনা ল্যান্ড কন্ট্রোল ম্যানেজমেন্ট সম্ভব হবনি, কেন লোক মানকর জীবন জীবিকা সহ জড়িত হচ্ছে ল্যান্ড। তেমন দ্য মেইন কজ অফ ইনএফেক্টিভ লেজিসলেশন ল্যান্ড ফর ইজ দ্য লো ডিগ্রি অফ কনসিয়াসনেস অন অর্গানাইজেশন পোটেনশিয়াল ওয়ার্ক, তেমন লোক মানকর সচেতনতা অভাবরু ল্যান্ড রিফর্মটা বিফল হলা। তেমন সেপাই আজ এ রেজল্ট ডিফরেন্ট পিপুলস মুভমেন্ট হ্যাভ রেজ অনেক গুড়ে আন্দোলন মধ্য সবু হেলা। হ্যাঁ তেমন প্রটেক্ট দ্য মুভমেন্ট বা সেমানকে ইন্টারেস্ট পটি প্রোটেস্ট করিয়া পাই আর সুরক্ষা দেওয়া পাই বিভিন্ন প্রকার সব হেলা কোন মুভমেন্ট সব আরম্ভ হলা। তেণু পিজান মুভমেন্ট সব আসিলা, তেণু ডিফারেন্ট 18th সেঞ্চুরি রে পিজান রিভোল্ট ওয়ার কোয়াইট কমন। 1818 শতাব্দী আর 19 শতাব্দীর প্রারম্ভ রে প্রায় 18th শতাব্দীর শেষ আর 19 শতাব্দীর প্রারম্ভ রে প্রায়ত এই যে রিভোল্ট সব কৃষক মানকর আন্দোলন ব্যাপক হল। দ্য পুয়ার পিজান্ট অ্যান্ড ল্যান্ডলেস লেবারার্স হ্যাভ ইন মেনি কেসেস সাকসেসফুলি ফট এগেইনস্ট দ্য এক্সপ্লয়েটার্স, গরিব চাষী এবং ল্যান্ডলেস পিপল এমানে তাঙ্ক বিরুদ্ধে এক্সপ্লয়েট তাঙ্ক যে শোষণ করুথিলে জমিদার সামন্ত এমানক বিরুদ্ধে লড়িলে। তেণু ইন্ডিয়া ইন্ডিয়া ইন ইন্ডিয়া পিজান মুভমেন্ট ডু নট হ্যাভ অ্যান অল ইন্ডিয়া ক্যারেক্টর, কিন্তু ভারতরে অল ইন্ডিয়া ক্যারেক্টর গোটে সমুদায় ভারত পাই গোটিয়ে চাষী আন্দোলন এমতি কেবে হয়নি, সে সব এরিয়া ওয়াইজ হয়েছে ছোট ছোট এরিয়া ওয়াইজ হয়েছে যা ফলে কিন্তু তথাপি দে হ্যাভ রেজল্টেড ইন রিমার্কেবল আর ফন্ডামেন্টাল চেঞ্জেস ইন ইন্ডিয়া। কিন্তু সেই আন্দোলন যেতে অল ইন্ডিয়া ক্যারেক্টর নহলে মধ্যে দো ইট ইজ রিজিওনাল বট স্টিল ইট হ্যাজ এ ভেরি পজিটিভ ইম্প্যাক্ট অন পজিটিভ ইম্প্যাক্ট রহিলা বা ফন্ডামেন্টাল চেঞ্জেস সব সাইডে মৌলিক পরিবর্তন আনলা। তেমন তা ভিতরে গোটে হচ্ছে পিজান মুভমেন্ট, পিজান মুভমেন্ট কহিলে মুভমেন্ট অফ দি পিজান্স বা ফার্মার্স এগেইনস্ট দ্য এক্সপ্লয়টেশন ডান বাই দি সুপিরিয়র দ্যাট ইজ দি জমিদার ল্যান্ডলর্ডস অ্যান্ড দি ল্যান্ডলর্ডস অ্যান্ড দি পিপল হ্যাভিং রিচ এগ্রিকালচারিস্ট জমিদার। সো অনেক গুড়িয়ে হয়েছি, গোটে হচ্ছে আমার মোপলা রিবেলিয়ন 19th century মালবার রিজিয়ন রে দেখা যাইছিল, মোপলা রিজিয়ন মোপলা রিবেলিয়ন কেরল মালবার রিজিয়ন অফ কেরল কেরল মাপলা রিবেলিয়ন গুড়া রহিলা।
ସେଇଟା ଲାର୍ଜ ରେଜଲ୍ଟ ଅଫ୍ ପୁଅର ଇକୋନୋମିକ କଣ୍ଡିସନ ଅଫ୍ ଦି ପିଜେଣ୍ଟ୍ରି, ଲୋକମାନଙ୍କର ଗରିବ ଅର୍ଥନୈତିକ ସ୍ଥିତି ଯୋଗୁଁ ସେ ଯେଉଁ ମାଲବାର ଅଞ୍ଚଳ, କେରଳର ମାଲବାର ଅଞ୍ଚଳରେ ଏଇ ମାପ୍ଲା ରିଭେଲିୟନ ଆନ୍ଦୋଳନ ଗୋଟେ ହେଲା, ଏବଂ ତାପରେ ହେଲା ୱାହିବି ଏଜିଟେସନ ଫର ବେଙ୍ଗଲ 1930ରେ ୱାହିବି ଆନ୍ଦୋଳନ, ୱାହିବି ମୁଭମେଣ୍ଟ ହେଲା। ଦେନ୍ ଏଗୁଡ଼ା ସବୁ ହେଲା ପ୍ରାଇସେସ ଅଫ୍ ଏସେନ୍ସିଆଲ କମୋଡିଟି ଅର୍ଗାନାଇଜେସନ, ପ୍ରାଇସେସ ମୌଳିକ ଜିନିଷର ପ୍ରାଇସେସକୁ ନେଇ ଏସବୁ ଆନ୍ଦୋଳନ ସବୁ ଅର୍ଗାନାଇଜ ହେଲା। ଦେନ୍ ଆସିଲା ଏଜିଟେସନ ଏଗନେଷ୍ଟ ଫୋର୍ସଡ ଲେବର, ବାଧ୍ୟ କରି ଯେଉଁ କୃଷକମାନଙ୍କୁ ନେଇ ଖଟାଉଥିଲେ ତାଙ୍କ ପାଇଁ ଗୋଟେ ମୁଭମେଣ୍ଟ ହେଲା ରାଜସ୍ଥାନରେ 1987-41 ଭିତରେ। ଦେନ୍ ଆନ୍ଧ୍ରପ୍ରଦେଶରେ ମଧ୍ୟ 22-33 ଔଧରେ ମଧ୍ୟ ହେଲା ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଆନ୍ଦୋଳନ। ଦେନ୍ ତେଭାଗା ମୁଭମେଣ୍ଟ ଗୋଟେ ହେଲା ବେଙ୍ଗଲ 1946-47 ତେଭାଗା ମୁଭମେଣ୍ଟ, ହୁଇଚ୍ ଆର୍ ଦ ମେନ୍ ଫିଚର ଅଫ୍ ସଚ୍ ପିଜନ୍ ମୁଭମେଣ୍ଟ ୱାଜ୍ ଦ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଗ୍ରାବିଂ ମୁଭମେଣ୍ଟ, ଏଇଟା ଥିଲା ଗୋଟେ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଗ୍ରାବିଂ ମୁଭମେଣ୍ଟ ଆଣ୍ଡ ଦ ନକ୍ସଲାଇଟ୍ ମୁଭମେଣ୍ଟ। ନକ୍ସଲାଇଟ୍ ନକ୍ସଲ ମାନେ ଯୋଉ ଆନ୍ଦୋଳନ କରୁଥିଲେ କାନୁ ସାନିଆଲ ଆଣ୍ଡ ଚାରୁ ମଜୁମଦାର ଦୁଇ ଜଣ, ସେ ୱେଷ୍ଟ ବେଙ୍ଗଲରୁ ପ୍ରଥମେ ଆରମ୍ଭ କଲେ, ଯେଉଁମାନେ ଜମିଦାର ମାନେ ଯୋଉ ଜମି ସଂଚାଳନ କରୁଥିଲେ ତାଙ୍କ ପାଖରେ ଜୋର ଜବରଦସ୍ତ ଯାଇ ତାଙ୍କ ଜମି ଛଡ଼ାଇ ଆଣିବା ଏଇ ପ୍ରକାର କରୁଥିଲେ, ତେଣୁ ସେଟା ନକ୍ସଲାଇଟ୍ ଆନ୍ଦୋଳନ ସେତେବେଳେ ମଧ୍ୟ ହେଲା। ଦେନ୍ ଆସିଲା ଭୁଦାନ ମୁଭମେଣ୍ଟ ବା ବିନୁଆ ଭାବେ, ତତ୍କାଳୀନ ସନ୍ଥ ବିନୁଆ ଭାବେ ଆରମ୍ଭ କଲେ ଭୁଦାନ ମୁଭମେଣ୍ଟ, ମାନେ ଯେଉଁମାନଙ୍କର ସବୁ ଜମିଦାର ଥିଲେ ତାଙ୍କର ବହୁତ ଜମି ରଖିଥିଲେ ତାଙ୍କ କତିରୁ ଜମି ଦାନ କରିବା, ତାଙ୍କ କତିରୁ ଜମି ଦାନ ହେଉଥିଲେ, ତେଣୁ ଭୁଦାନ ଦ୍ୱାରା ଜମି ବହୁତ ସଂଗ୍ରହ କରାଗଲା ଏବଂ ସେଇ ଜମିକୁ ନେଇକି ଗରିବମାନଙ୍କୁ ଦିଆଗଲା, ସେଟା ଗୋଟେ ଭୁଦାନ ମୁଭମେଣ୍ଟ ହେଲା ଯେଉଁଟାକି ବିନୁଆ ଭାବେ ଦ୍ୱାରା 1950ରେ ଆରମ୍ଭ କରାଯାଇଥିଲା। ତେଣୁ ଏଇ ଯୋଉ ସବୁ ହେଲା ଆହୁରି ଅନେକ ପିଜାଣ୍ଟ ରିଭୋଲ୍ଟ ବା କୃଷକ ଆନ୍ଦୋଳନ ମଧ୍ୟ ହେଲା ଡ୍ୟୁ ଟୁ ଚେଞ୍ଜ ଇନ୍ ଦ ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ଏଗ୍ରିକଲଚରାଲ ଅପରେସନ ଯୋଗୁଁ ଅନେକ ଗୁଡ଼ିଏ ହେଲା। ତାପରେ କ'ଣ ହେଲା ନା ସିପ୍ ଏବଂ ସବଷ୍ଟେନ୍ସ ଏଇଠି ଗୋଟେ ସିପ୍ ହେଲା ସବଷ୍ଟେନ୍ସ ଟୁ କମର୍ସିଆଲ ପ୍ରଡକ୍ଟ, ଖାଲି ମିୟର ଏଗ୍ରିକଲଚର ପ୍ରଡକ୍ସନ ନ କରିକିରି ଖାଦ୍ୟଦ୍ରବ୍ୟ ପ୍ରଡକ୍ସନ ନ କରି କ୍ୟାଶ କ୍ରପ୍ ସବୁ ହେଲା, ଯଥା ଜୁଟ୍ ବାଦାମ ଏଗୁଡ଼ାକ ସବୁ ମଧ୍ୟ କରାଗଲା, ଯାହାଫଳରେ ଟ୍ରାଡିସନାଲ ଆଗ୍ରିକଲ୍ଚର ରିଲେସନଶିପଟା ଗୋଟେ ଚେଞ୍ଜ ଆସିଲା ଏବଂ ଏଗ୍ରିକଲଚର ଏମାନଙ୍କର କଣ୍ଡିସନ ଟିକେ ମଧ୍ୟ ବଢ଼ିହେଲା ଏବଂ ତାଙ୍କର ୱେଜ୍ ମଧ୍ୟ ବଢ଼ିଲା। ଏତଦ୍ ବ୍ୟତୀତ କେତେକ ସ୍ମଲ୍ ପିଜାଣ୍ଟ ମାନେ ମଧ୍ୟ ସ୍ମଲ୍ ପିଜାଣ୍ଟ ପୁଅର ଟେନାଣ୍ଟ ସେୟାର କ୍ରପର୍ସ ଲ୍ୟାଣ୍ଡଲେସ୍ ଲେବର ଏମାନେ ମଧ୍ୟ କିଛି କିଛି ଛୋଟ ଧରଣର ଆନ୍ଦୋଳନ କଲେ, ଯେମିତି ତାଙ୍କ ଭିତରେ ଗୋଟେ ଉତ୍ତରପ୍ରଦେଶରେ ଏକା ମୁଭମେଣ୍ଟ, ନର୍ଥ ବିହାର ପିଜାଣ୍ଟ ମୁଭମେଣ୍ଟ ଯୋଉଟାକି ଲେଡ, ଆଉ କେତେକ ମୁଭମେଣ୍ଟ ମଧ୍ୟ କୃଷି ଶ୍ରମିକ ମାନେ କୃଷି ଧନୀ ବା କୃଷି କୃଷକ ଧନୀ କୃଷକମାନେ ମଧ୍ୟ ଆନ୍ଦୋଳନରେ ସାହାଯ୍ୟ କରୁଥିଲେ ଏବଂ ସେମାନେ ମଧ୍ୟ କିଛି ଆନ୍ଦୋଳନ କରିଥିଲେ। ସପୋର୍ଟ ଦି ପୁଅରେଷ୍ଟ ପୁଅମାନଙ୍କୁ ଧନୀ କୃଷକମାନେ ପୁଅମାନଙ୍କ ଆନ୍ଦୋଳନକୁ ଅନେକ ସମୟରେ ସପୋର୍ଟ ମଧ୍ୟ କରିଛନ୍ତି। ଖେଦା ସତ୍ୟାଗ୍ରହ ଗୋଟା ହେଲା ଯୋଉଟାକି ମିଡିଲ ପିଜାଣ୍ଟ ମଧ୍ୟ ଧରଣର ମଧ୍ୟମ ଶ୍ରେଣୀୟ କୃଷକମାନେ ମଧ୍ୟ ତାକୁ ଫୋନ୍ କଲେ, ତାଙ୍କୁ ସପୋର୍ଟ କଲେ। ଏତଦ୍ ବ୍ୟତୀତ ଓମେନ୍ ମାନେ ମଧ୍ୟ ଗୋଟେ ରାଡିକାଲ ରୋଲ୍ ପ୍ଲେ କଲେ ଏଇସବୁ ଆନ୍ଦୋଳନରେ। ତେଭାଗା ପିଜାଣ୍ଟ ମୁଭମେଣ୍ଟରେ ମଧ୍ୟ କେତେକ ୱେଷ୍ଟ ବେଙ୍ଗଲର ତେଭାଗା କେତେକ ମହିଳାମାନେ ମଧ୍ୟ ତେଣୁ ପିପୁଲ୍ସ ଆୱାରନେସ୍ ଅଫ୍ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ରିଲେଟେଡ୍ ଟୁ ଅର୍ବାନ୍ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ୟୁଜ୍, ଯେଉଁ ଅର୍ବାନ୍ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ୟୁଜ୍ ସବୁ ହେଉଛି ସହରୀ ଜମି ବ୍ୟବହାର, ତା ଉପରେ ଲୋକମାନଙ୍କ ଭିତରେ ଗୋଟେ ଆୱାରନେସ୍ ଦରକାର, କାହିଁକିନା ତା ନହେଲେ ଅର୍ବାନ୍ ଏରିଆରେ ଲ୍ୟାକ୍ ଅଫ୍ ପ୍ଲାନିଂ ସ୍ଲମ୍ ଡେଭଲପ୍, ପ୍ଲାନିଂ ଅଭାବରୁ ସ୍ଲମ୍ର ଡେଭଲପ୍ ହେଉଛି ପବ୍ଲିକ୍ ଲ୍ୟାଣ୍ଡରେ, ତେଣୁ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଯଦି ସେଗୁଡ଼ାକୁ ସବୁ ଠିକ୍ ମ୍ୟାନେଜ୍ କରିବ ତାହେଲେ ସ୍ଲମ୍ର ବିକାଶ ହେଇପାରିବ ନାହିଁ ଏବଂ ୱେଷ୍ଟ ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ ଅର୍ବାନ୍ ଏରିଆରେ ଠିକ୍ ହେବ, ଜବ୍ସ ଠିକ୍ ହେବ, ତ ସିଚୁଏସନ୍ କ୍ରିଏଟ୍ ସେ ପଲ୍ୟୁଟେଡ୍, ଏଇ ଯେଉଁ ସବୁ ସ୍ଲମ୍ର ବିକାଶ ହେଉଛି ତା ଦ୍ୱାରା ଅର୍ବାନ୍ ଏନ୍ଭାରନମେଣ୍ଟଟା ବହୁତ ପଲ୍ୟୁସନ୍ ହେଉଛି, ତେଣୁ ସେଥିପାଇଁ ୱେଲ୍ଥ ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ ଇଜ୍ ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ଅର୍ବାନ୍ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଇଜ୍ ହାଇଲି ନେସେସରି। ତେଣୁ ମିନିଷ୍ଟ୍ରି ଅଫ୍ ୱାର୍କ ଆଣ୍ଡ ହାଉସିଂ ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟ ରିଭ୍ୟୁ ଗୋଟେ 20-point ପ୍ରୋଗ୍ରାମ କଲା, ସେଟା ଲୋକାଲ ବଡିଜ୍ ଲ୍ୟାକ୍ ଫଣ୍ଡସ୍ ଫର୍ ହ୍ୟୁମାନ୍ ପାୱାର ଟୁ ମେଣ୍ଟେନ୍ ଇମ୍ପ୍ରୁଭମେଣ୍ଟ ଦ ୱାନ୍ସ ଇଣ୍ଟ୍ରୋଡ୍ୟୁସ୍ଡ ଇନ୍ ସ୍ଲମ୍ ଏରିଆ, ତେଣୁ ଏଇ ଯେଉଁ ଗୁଡ଼ା ସବୁ ସ୍ଲମ୍ ଏରିଆକୁ ଲୋକାଲ ଫଣ୍ଡ ନାହିଁ ତେଣୁ ସେଥିପାଇଁ ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ଆସିଷ୍ଟାନ୍ସ ଦରକାର, ରେକମେଣ୍ଡେସନ ଦେବା, ଏଇସବୁ ମାଧ୍ୟମରେ ଆମେ ସମାଧାନ କରିପାରିବା, ପିପୁଲ୍ ମାନଙ୍କ ଭିତରେ ଆୱାରନେସ୍ କରି ଏହାକୁ ସମାଧାନ କରିପାରିବା। ଦେନ୍ ସେକେଣ୍ଡ ଇଜ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ୱାଟର ଆକ୍ସେସ୍ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ଆଣ୍ଡ ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ, ୱାଟର ଲାଇକ୍ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ
water is also necessary for sustenance, for the sustenance and maintenance of agriculture and human life. You know, water matter. So the land access, there is a contradiction of the same thing. Water in India today is also poorly managed. And that poor management of water also affect our agriculture. You know, affect it. Water management thing knowledge, agriculture can maintain rightly. Agriculture का हमें ठीक से मैंने परिवार नहीं और number of dams have grown enormously during 40 years. हमें अनेक dam तैयारी करें for management of agriculture, but at the same time access to the majority of the resources have decreased and thereby created a number of social problems on several fronts. तो अनेक बड़े problem भी सृष्टि हुए चाहे dam परिवार सत्य मध्य हो हमारा water management को संपूर्ण हमें control को आनी पारी नहीं तो कैंपी आनी बार water abundance. According to water flow chart prepared by Nag and Kathpalia, that India's total average annual precipitation of estimated to be 394 million hectares meter. मतलब हमारा पर्याप्त पानी अच्छी हमारे पाकरे इंडिया रे जैसे कि वर्षा हो ची एवं जैसे कि भूतल land water अच्छी ये सब पर्याप्त पड़ रहा है हमारे पाकरे जमीन land water अच्छी तेणु आमको ए को मैनेज कर मैनेज दैट अबंडेंस ऑफ वाटर आम रिवर समुद्र पानी अच्छी एवं रिवर में पर्याप्त पानी अच्छी एक्सेस वर्षा हो तेणु ये गुड़ा जो वर्षा होता अधिक पानी सोक कर सॉइल को आधिक कौन हो सोक कर समय एग्रीकल्चर जमी पाग हाँ बहुत दिन समय जा आ गोटे कौन हूँ आम वेस्टेज हो बहुत वाटर और फ्लो टू रिवर को फ्लो कर रिवर मध्यम समुद्र को फ्लो कर यूटिलाइज नन यूटिलाइज तेणु आमको अवेलेबिलिटी ऑफ सरप्लस फ्लो अवेलेबल यूटिलाइज करवा फॉर एग्रीकल्चर इकोनॉमी इन पर्टिकुलर से आमको विभिन्न प्रकार स्टेप नाक पड़ो तेणु आमको रिड्यूस्ड एक्सेस सेफ ड्रिंकिंग वाटर सेफ ड्रिंकिंग वाटर पर एक्सेस बहुत आहरी ह्रास पाइटा जाऊर इट इज इन रूराल पपुलेसन और इट इज अर्बन पपुलेसन एवरी व्वेयर द एक्सेस टू ड्रिंकिंग वाटर हेज बीन डिक्लाइन करसे रिड्यूस कर कहीं ग्राउंड वाटर टेबुल हाज डिक्रीज कमन वाटर रिसोर्सेस अफ भिलेज आर केयरफुल नट केयरफुल मेन्टेन भिलेज जो कमन वाटर अच्छी ठीक से मेन्टेन हो तापरे एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन डिस्टर्ब द कंट्रीज वाटर बैलेंस एनवायरमेंटल बायोसिस को वर्षा ठीक होनी वाटर लेवल कमी जाऊँगी तो वाटर बैलेंस ठीक होनी तेनालीरु जो लोक मान एक्सेस कमी जाऊँगी टू वाटर ड्रिंकिंग वाटर एंड वाटर मैनेजमेंट सिस्टम इन प्री ब्रिटिश इंडिया आम जानचे वाटर टा हूँ गोटे कमन प्रॉपर्टी जेमती लैंड परी वाटर हूँ गोटे इम्पोर्टेंट सोर्स ऑफ रिसोर्स तेणु वाटर टा इंडिया रे ट्रीटेड एज ए कमन प्रॉपर्टी एंशिएंट इंडिया रे किंतु ब्रिटिश तापर जो ब्रिटिशर मैंने आसिले प्री ब्रिटिश इंडिया रे द सिस्टम ऑफ वाटर मैनेजमेंट वाज डिफर्ड फ्रॉम प्लेस टू प्लेस सबुटी समान नथला विभिन्न प्लेस रे यार मैनेजमेंट भिन्न भिन्न होता बिकज द प्रेसिपिटेशन ऑफ वैरीड फ्रॉम ईस्ट टू वेस्ट ईस्टर्न इंडिया हैज वेरी हाई रेनफॉल विद चेरापुंजी इन द नॉर्थ ईस्ट हैविंग द हाईएस्ट रेनफॉल इन द होल वर्ल्ड चेरापुंजी आम हूँ विश्वर सब अधिक वर्षा हुए यहाँ हूँ उत्तर पूर्व द एनुअल प्रेसिपिटेशन गोज अप टू द 4000 मिलीमीटर इन सम पार्ट्स ऑफ द नॉर्थ ईस्ट उत्तर पूर्व वर्ष को मैं 4000 मिलीमीटर वर्षा हुए जोटा डिमिनिश ग्राजुअली एंड केम वेस्टवर्ड रिचेस 8 mm इन एरिया राजस्थान जोटा सब कम 4000 उत्तर पूर्व आसाम पहुंचला बेलू मात्र 800 mm हो मोस्ट पार्ट्स ऑफ इंडिया हाव एन एनुअल रेनफॉल ऑफ 1000 कमनली भारत विभिन्न अंचल 1150 कंट्री बीइंग 1150 एवरेज रहा मोस्ट ऑफ द एनुअल रेनफॉल इज विदिन ए फ्यू मंथ्स ऑफ द मनसून ये जो वर्षा गुड़ाक है यहाँ मनसून प्रथम कतेटा मस भाई अधिक पर्याप्त परिमाण में हो जाए तेनाली आज ए रिजल्ट
as far as 8 months, most of the India has to depend on water that is stored in tanks. तेरे जेतु चारिमास भीतर सबू प्रथम और द्वितीय मासे बाद चारिमास भीतर सबू वर्षा परिवर्तन ही जाए तेरे ताप पर आप वर्षा हुए नहीं तेरे आमु को बाकी समय लगा सही रिजर्व वाटर ऊपर रिजर्व करेंगे पड़े हो आइडर इट इज बाय द गवर्नमेंट डैम जो करी ची डैम रिजर्व भरे हो बा पॉन्ड रिजर्व भरे हो बाय आर्टिफिशियल रिजर्वेशन जाओ आमु ताप पर रिजर्व कराओ तेरे इतना चला एंशियंट इंडिया रे हमर ए प्रकार हुए रे हमें मैनेज करतलो हमें मैनेज करतलो वाटर तेरे से जो वाटर तब हमें कम्युनिटी यूज हिसाब रे करा जाउतला लैंड पोखरी सब थिला हद सब थिला ए सब माध्यम रे हमें दैट वर्क द मेंटेनेंस ऑफ दीस सोर्सेस एंड इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन क्रूशियल फॉर द सर्वाइवल ऑफ द कंट्री वाले तो वाटर का प्रॉपर डिस्ट्रीब्यूशन दा वेरी क्रूशियल फॉर विलेज इकोनॉमी एज वेल एज फॉर मेंटेनेंस ऑफ सर्वाइवल सेति पई गवर्नमेंट अबे गांव गुडा करे सो वाटर पंचायत पानी पंचायत गुडे गठन करा जाय छी जो अवेलेबल पानी दी केमते तको मैनेज करी समस्तंगर सहयोग रे समस्त को इक्वल बंटन करा दिबो अनेक समय गांव रे पानी पई मध्ये झगड़ा है छी मरा मरा को रहिछ अनेक केस मते रहिछ तेन वाटर पंचायत गठन करा जाय छी एवं तापरे विभिन्न सप्लाई वाटर सप्लाई पानी मध्ये ड्रिंकिंग वाटर एक्सेस टू ड्रिंकिंग वाटर पई गवर्नमेंट चेष्टा करी दुनार बिल्डिंग गांव को ड्रिंकिंग वाटर बा सप्लाई वाटर आर्कियोलॉजिकल एविडेंस एंड हिस्टोरिकल रिकॉर्ड शो दैट देयर एक्जिस्टेड नंबर ऑफ वाटर वर्क्स इन इंडिया फॉर प्रोवाइडिंग ड्रिंकिंग वाटर एंड इरिगेशन देयर आर वैरिड साइजेस फॉर स्मॉल वेल्स टैंक्स टू बिग कैनाल्स आगे सब लोक मैंने कौन कहते ना सब धनी लोक मैंने कौटी नाल खोलते पोखरी खोलते कू खोलते ड्रिंकिंग वाटर पड़ा इरीगेशन से गुडाक विभिन्न आकार केनाल खोलते तुम जानते आम जो अच्छी कटक जो तालदंडा केनाल इट वाज ब्रिटिशर मैंने खोलते जो रेवेन्सा साहेब थे ये रेवेन्सा कलेज कहते जहाँ ना रही से रेवेन्सा साहेब गोटे जो उठर जो देखाला नंग दुर्भिक्ष जमीदार मैंने सब कहते आम पर्याप्त धान अच्छी आम सब लोग दे प्राक्टिकाली क्या चाष कर अनेक लोक जमी पड़िया पड़ा लोक मैंने कर देानी कल हैलानी तेणु दुर्भिक्ष देखाला तेणु गोविंदा साहेब बहुत व्यस्त ही पड़े और ओपन ए केनाल दंडा केनाल पटामुंडी केनाल गोटे दुर्भिक्ष दूर कर एक गुरुत्वपूर्ण भूमिका ट्रेडिशनल वाटर जेहतु गोटे कमन प्रपर्टी थी से वाटर लोक मैंने भाव वाटर सप्लाई करते एंशिएंट इंडिया वाटर वाज बाय एंड लार्ज कंसीडर्ड कमन प्रॉपर्टी बिलोंग टू द कम्युनिटी एंड इंडिविजुअल टू बी यूज इट अकॉर्डिंग टू देयर नीड्स को यूज कर पाइबो वाटर इज कंसीडर्ड एज कमन प्रॉपर्टी It belongs to the community. From then all the times one can argue that concept of common property and its community character maintained through patronage attached. Then our say jo standard ta, jo it is a community property, say standard ta, humko maintain karte maintain till nowadays. Such sacred is not specific to any religion, but can be located in almost every place. The Jew Muslims think of it symbol of a new life and Christians use it in ceremony of baptism, a sign of freedom from sin. Hindu traditional Ganga Jal is well known. Samare, Hindu mantra Ganga Jal ko pavitra bolte hain. Next time we will talk about this question. Jew mane matlab sendi, sign of freedom, sign of sin. जलदान मध्ये मोडे होचे हमरो बाबी रिलीजियस जलदान सारा दिन जलदान करबा होची सब तो और जल खाली हमें याकु दान करूना ईश्वर मध्ये जलदान एति में जलदान करबा ईश्वर जान करे एटा होची सब धर्म रे उदय प्रकार ट्राइबल कम्युनिटी स्कीम डिवाइन प्रेजेंस इन वाटर ट्राइबल कम्युनिटी माने लोक माने जनजाति माने मध्ये पानी रे डिवाइन शक्ति को से माने विश्वास करंदी तेन समय ने तंग जो धारणा धारणा पानी को समय मध्ये All this shows that through the mechanism of attaching secondness to water, the principle of action is to use the common property that the mechanism indicates. Without indicating, if we just omit the water secondness, then without the common property,
अनेक आमर जगार पर्टिकुलरली लिमिटेड एक्सेस टू वाटर इज वेरी प्रोवर्बियल इन इंडिया इज नाउ केतक जगार पानी पाई बहुत झगड़ा होगा गोटे समय था जो पानी की पर्याप्त करुले पानी मिसयूज जदि पा गोटे कमन प्रॉपर्टी किंतु एक्सेस टू वाटर इवन इन नाउ एवं समस्त पाखे इक्वाल एक्सेस टू वाटर आसपार नहीं ट्राइबल एरिया पानी पाइबा तो एक नाके कथा बहुत लोग ट्राइबल एरिया डाइंग ड्यू टू वाटर बोर्न डिजीजेस क्या ठीक ड्रिंकिंग वाटर पा ना कौट कौट खाल भल प्रदूषित पा पीछे वी हाव दि रेकर्ड अफ अवर हिस्ट्री दैट वुमेन्स आर वर्किंग माइल्स टूगेदर फॉर कलेक्शन अफ ड्रिंकिंग वाटर सो दैट शोज दैट इज ए लैक अफ एक्ट दिस शोज ए लैक अफ कंट्रोल एंड लैक अफ मैनेजमेंट अफ वाटर रिसोर्सेज लार्ज लिमिटेड टू द लैंड ओनिंग ग्रुप्स तेणु जो मानक आक्सेस अच्छी केवल रिच पीपल लैंड ओनिंग पीपुल लैंड आक्से अच्छी बाकी सम पीपुल अच्छा जो मान पाखे फ्री आक्सेस एपर्तंपर तेणु आम इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन कथा वाटर कथा जो आम कहे इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन इज नेसेसरी इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन हो पारे जदि आम इक्वल आक्सेस समस्त को प्रदान करमर वाटर वाटर प्रोडक्ट सल्व हो पारे तेणु आक्सेस टू वाटर इज ए वाइटल नेसेसिटी तेणु रेगुलर सप्लाई ऑफ वाटर पाई अनेक प्रॉब्लम आमको हूँ वाटर मैनेजमेंट सोशल ऑर्गेनाइजेशन इंक्लूडिंग डिफरेंट वॉलंटियर ऑर्गेनाइजेशन गवर्नमेंट एज ए ट्राई लॉट टू कंट्रोल दि कि गवर्नमेंट रही गोटे मेकानिजम डेवलपमेंट दरकार ये हापाजेड इफोर्ट हूँ दैट इज नॉट मिटिगेटिंग द प्रॉब्लम ऑफ एक्सेस टू वाटर सो दैट्स व्हाई इट इज नेसेसरी फॉर गवर्नमेंट to take different steps so that easy access to drinking water and agricultural water will be available. Then participation in distribution. So water distribution hava. Tadre gote common hochi that participation of people, common people, the community in the distribution of water is necessary. Most cases the same resource of water was used both for domestic purposes and for irrigation purposes. Both needed social mechanism for equitable distribution. Then, our drinking water or irrigation water, उभय क्षेत्र रे उधर mechanism दरकार तारा distribution पाई. क्या मतलब equitable distribution of irrigation water? और क्या मतलब equitable distribution of उधर उधर समय रे भारी complaint हुए कि नारा जो मने जो नारा सब करा जाई थी से canal जो करा जाई थी से canal गुड़ा करे ऊपर भाग लोक मैंने एक्सेस वाटर यूज कला बेल तल पात्र लोक मैंने पाते ना कि समस्त जल तर दिखा गोटे कमन प्रोब्लम तेनालीराम कमी इक्वाल डिस्ट्रीब्यूशन हम से गोटे मेकानिजम डेवलपमेंट करने पड़ो गोटे सोशल मेकानिजम फर इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन अफ बोथ ड्रिंकिंग वाटर एंड इरीगेशन वाटर आमर जो इरीगेशन वाटर क्या कह ड्यूरींग मोगल पीरियड There are 20 large dams were built and even used today. The best known pre-British irrigation system is the weir of the Kaveri, known as the Grand Anicott. Kaveri is a Grand Anicott. That is what it is. And we have only seen that during the time of the Targanda Canal and Patamuni Canal that was done by the Britishers for the access to irrigation water. So in Uttar Pradesh too, there are fairly good canal system coming down from the Mughal times. उत्तर प्रदेश में मुगल समय मुदगर मैंने उत्तर मैंने बहुत इरीगेशन सिस्टम दिस डैम्स एंड कैनाल्स आर सब्सिडाइज्ड बाय द स्टेट एंड डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम वाज एस्टैब्लिश्ड बट इन मोस्ट केसेस द एग्जैक्ट नेचर ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन इज नॉट किंतु अधिकांश क्षेत्र में ये जो ऑर्गेनाइजेशन मैंने इज नॉट वर्किंग इफेक्टिवली सो दैट द पीपल डू नॉट हैव एन इक्वल एक्सेस टू दिस डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वाटर नाइदर दिस कम्युनिटी पार्टिसिपेशन इज प्रॉपर्ली मेड कम्युनिटी पार्टिसिपेशन इनवॉल्व होना तेणु वाटर टा
अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हो जाऊँ तेणु इरीगेशन जोटा हूँ मोस्ट इरीगेशन वाज फ्रम टैंक पॉन्ड्स वेल एंड इन सम केसेस फ्रम स्ट्रीम तेणु देर आर एटलिस्ट 32,000 टैंक्स इन रायद्वार एरिया इन मद्रास प्रेसिडेंसी एलोन तेणु विभिन्न एरिया सब जो सब रही जाइए ताध्यम आमको आक्सेस दि जाऊँ किंतु दिस आक्सेस इज नॉट यूनिवर्सल एक्सेस टा एपर्त यूनिवर्सल होनी तेणु ये आक्सेस टा को यूनिवर्सल करने को पार्टिसिपेशन ऑफ पीपल और द कम्युनिटी इन द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वाटर इज हाईली नेसेसरी नेक्स्ट क्लास विल डिस्कस अबाउट अदर देन एनी क्वेश्चन any doubts rupaya any question anita please if any doubt or any question fine nice sir thank you very much sir thank you learners so tomorrow same time we will join okay so today we are just close the session thank you once again jena sir thank you sir Thank you, Payal. Thank you, Anita. Thank you. Yeah. Kupulu.